তুমি তোমার এক্সপিরিয়েন্স শেয়ার করলে না আব্দুল, কতদিন তুমি আছো মাইন্ডে, বা হোক হোমিওপ্যাথি কতদিন করছো, আর তুমি কেন এই মেথডে আসলে, কবে থেকে আসলে, এবং তুমি কি চেঞ্জ দেখতে পাচ্ছো? 2016 থেকে আমি আছি এখানে, আমি যখন স্টুডেন্ট আর কি, তখন থেকে আমি এটার মধ্যে লেগেছিলাম, মানে বিভিন্ন গ্রুপে ছিলাম, বিভিন্ন প্ল্যাটফর্মে আমি অ্যাটেন্ড করেছি, অনেকের সাথে আমি ক্লাসও করেছি, অনলাইন হোক অফলাইন হোক সবই করেছি। সেখানে আমরা যা শিখতে পারছি বা যে জিনিসটা পেয়েছিলাম, আমি একটা জিনিস বুঝতে পারতাম যে যত রোগ শিখি আর যাই শিখি, আমরা যে প্র্যাকটিসটা করতেছি পেশেন্টের কে বা চেম্বারে যে অ্যাপ্লাই করতেছি, সেটা কিন্তু টোটাল ফিলের উপরেই হচ্ছে ঘুরে ফিরে। যেমন একটা বেলে ডোনার পেশেন্ট পেশেন্ট আমাদের কাছে আসলো, বা আমরা একবার যদি বুঝে নেই যে এটা বেলে ডোনা হতে পারে, তো ঘুরে ফিরে আমরা এমন এমন রোগ বিষ লাগাই সেই বেলে ডোনায় হয়, তখন আমি বুঝতে পারলাম যে কিছু একটা গরমিল আমাদের হয়তো বা আছে শিখার মধ্যে, যে কেন শুধু যেটা আমি ভাবতেছি প্রথমে সেটাই কেন হচ্ছে, আমি কেন ভুল হচ্ছি না। তো এখানে আমার খুব প্রশ্নবিদ্ধ হইতাম নিজের নিজের মধ্যে। তো এইভাবে দেখা যায় যে ওপিয়াম যেভাবে ধরি যে ফেয়ার এক্সপেরিয়েন্স ধরে, তো ওইটাকে বা কন্টেন্ট ধরে ওই ঘুরে ফিরে ওই ওপিয়ামই চলে আসি পেশেন্টকে। তো এটা আমার কাছে মানে খুব একটা ইজি লাগতো না, ওই গতানুগতিক মুখস্থবিদ্যার মতো হয়ে যেত বিষয়টা। এই কারণে আমি আরো রিসার্চ শুরু করি বা আমি আরো ফাইন্ড আউট করা শুরু করি যে কিভাবে কি করা যায় শেখা যায়। তুমি মেথডটা চেঞ্জ করলে কেন? মেথডটা, এই যে মেথডটা, হ্যাঁ, মেথডটা থেকে কি উপকার বিষয়টা পাচ্ছো হচ্ছে যে স্যার এখানে আমি বলো বলো, একটা তুমি জিনিস বলো। পেয়েছি যে সেটা হচ্ছে যে আমরা পেশেন্ট কে বোঝা শুরু করছি এখানে। স্যার আমরা মূলত পেশেন্ট কে বোঝা শুরু করছি, পেশেন্ট আমাদেরকে কি দিতেছে, মানে কেন পেশেন্ট আক্রান্ত হচ্ছে, এটা এই ফিল্ডটাকে এখন আমরা ফাইন্ড আউট করতে পারতেছি খুব সহজে। এটা এটা আমাদের খুব সুবিধা হচ্ছে। যেমন একটা আমরা আগে রুগবিক্স কি নেব চিন্তা করে যেতাম যে কি রুগবিক্স নেব এখন কি বলবো, কিন্তু অথচ এখন এমন হচ্ছে যে আমাদের পেশেন্টের ফিলটাকে নিতে পারতেছি বা পেশেন্টের ফিল নিয়ে 5-7টা মেডিসিনের যদি আসা পড়ে, এই মেডিসিনটাকে ফাইন্ড আউট করা এবং ডিডি করার ক্ষেত্রে আমার এখন অনেক সুবিধা হচ্ছে। আজকের যা কেস দেখাবো, শুধু ডিডি তে প্রেসক্রিপশন হয়? ডিডি কেন জানা জরুরি? অনেকে বলছে ডিডি দরকার। দেখুন, হোমিওপ্যাথির ইভলিউশন হয়েছে, অস্বীকার করার কিছু না, ইভলিউশন হয়েছে। ক্লাসিক্যাল এসছে, ক্লাসিক্যাল থেকে পলিফার্মেসি এসছে, এতগুলো কোম্পানি হয়েছে, মাল্টিপল ড্রাগ মিক্সার করে বিক্রি করছে বিভিন্ন রকম লেভেল দিয়ে, হয়েছে, অস্বীকার করার কিছু নেই, ইভলিউশন তো হয়েছে। ঠিক তেমনি মাইন্ডও ইভলিউশন হয়েছে, ক্লাসিক্যালিও ইভলিউশন হয়েছে। তো ইভলিউশনটাকে আমরা একসেপ্ট করতে শিখেছি বলে আমরা এতজন কিন্তু এই গ্রুপে আছি, সোজা কথা। কিন্তু ইভলিউশনটাকে একসেপ্ট করার পর পরবর্তী ইভলিউশনটাকে আর একসেপ্ট করতে চাইছে না, এটাই আমরা ভুল করছি। আমরা একটা সিস্টেম থেকে উঠে এসেছি মাইন্ডেরই, কিন্তু সেই মাইন্ডে আমরা সেখানেই পড়ে আছি, সেখান থেকে কোথায় চলে গেছে। আজকে বেলোডোনা বাদ দিয়ে হাইড্রোজেন প্রেসক্রিপশন হচ্ছে বেলোডোনার মতো দেখতে, স্পঞ্জিয়া বাদ দিয়ে অলিভসেক প্রেসক্রিপশন হচ্ছে স্পঞ্জিয়ার মতো দেখতে, ল্যাকেসিস বাদ দিয়ে টিউবারকুলিনাম প্রেসক্রিপশন হচ্ছে, ল্যাকেসিস বাদ দিয়ে টিউবারকুলিনামের মতো দেখতে কিন্তু ল্যাকেসিস দিয়ে দিচ্ছি। কেন করছি? কারণ আমাদের সীমিত নলেজ। আপনারা বলেন জাননি করবো না, জাননি জানবো না, আবার বুকে হাত দিয়ে বলুন তো ল্যাকেসিস চাম ছাড়া প্রেসক্রিপশন করতে পারেন কিনা? জাননি জানার দরকার নেই। ল্যাকেসিস এর কটা রুব্রিক আপনারা প্রেসক্রিপশন করতে পারেন? ল্যাকেসিস অনেক রুব্রিক আছে, সালফার ডিলিউশন থিন গেটিং অ্যান্ড ওয়েল তো কন ফিয়ার পোভার্টি ছাড়া কটা প্রেসক্রিপশন করতে পারেন? জাননি জানার দরকার নেই আপনাদের। আপনারা ফিলেই প্রেসক্রিপশন করবেন, কটা রুব্রিক নিতে পারেন? আমিও পারতাম না, নিতে পারেন না, ওই ঘুরে ফিরে ওখানেই আসতে হবে। যখন ওইটুকুই জানতে হবে, তাহলে আমাকে বুঝতে হবে কেন এর মধ্যে এইটুকু আছে, এটাকেই আমরা জাননি বলি। প্রেসক্রিপশন তিনটে রুব্রিকেই হবে, কিন্তু তিনটে রুব্রিকে দাঁড় করানোর পিছনে এতগুলো রুব্রিক দেওয়া আছে, কেন দেওয়া আছে, এটা যতক্ষণ পর্যন্ত না আপনার থট ক্লিয়ার হচ্ছে ততক্ষণ পর্যন্ত আপনি প্রেসক্রিপশন করতে পারবেন না। যদি পেশেন্ট না বলে, পেশেন্ট না বললে আপনি প্রেসক্রিপশন করতে পারবেন না, আর প্রেসক্রিপশন বলানোর জন্য তখন আপনাকে লিডিং কোশ্চেন করতে হবে, নাহলে ভুল প্রেসক্রিপশন হয়ে যাবে। ফিল ওটাই, ডিলিউশন চাম ক্যান নট ব্রেক দ্য স্পেল। তো এর পিছনে ল্যাকেসিসের কাজ কি, কেন ল্যাকেসিস এরকম, এটা কেউ জানার চেষ্টা করেন না। ঠিক এটা যখনই আপনি জানতে পেরে যাবেন, তখন বুঝতে পারবেন ল্যাকেসিস আজকে ল্যাকেসিস হয়ে আমার কাছে এসছে কেন, কেন অসুস্থ হলো সে, কেনই বা মার্কসওয়েল ডেঞ্জার নো সেন্স অফ ডেঞ্জারে আছে, কি দরকার। এই কেনটার পিছনেই হচ্ছে আইপিআর ম্যাথ। হোয়াট ইজ দ্য কজ? একটা আঙ্গুল, পাঁচটা আঙ্গুল পাঁচ রকমই, এটার সঙ্গে এর কোনো মিল নেই, এর সঙ্গে এর কোনো মিল নেই, হবে না। ঠিক বেলোডোনা বেলোডোনাই হবে, তো সেটাকে জানতে হবে। বেলোডোনা ফ্রিবোলাসই হবে, বেলোডোনা লাইট ডিজারই হবে, ওই চারটে রুব্রিকেই প্রেসক্রিপশন হবে, আমরাও তাই করি। কিন্তু এর পিছনে যতক্ষণ ব্যাকগ্রাউন্ডটা জানা ছিল না, ততক্ষণ অন্ধকারের মধ্যে ছিলাম, একটু হেসে দিল, খেলে দিল, বেলোডোনা দিলাম, কারণ বাকিগুলো তো আর জানি না। দেখ বেলোডোনা কাজ হলো হলো, না হলো না হলো। তো প্রথম কনসেপ্ট হচ্ছে এটা, আমি কেস দেখাবো, দুটো কেস দেখাবো, ডিডি দিয়ে আজকে আমি শুধু ডিডি দিয়ে প্রেসক্রিপশন করেছি, আমি রুব্রিকও নিইনি, দেখাবো। তো প্রথম গেল এটা কনসেপ্ট।
দ্বিতীয় কথা হচ্ছে, অনেকে প্রশ্ন করছেন স্যার কেস টেকিং কিভাবে করেন। কেস টেকিং এর দেখুন, কেস টেকিং এর কোনো ধরা বাঁধা নিয়ম নেই, যে যার এক্সপিরিয়েন্স শেয়ার করতে পারে কি। আমরা এক একজনের কেস টেকিং এর ধাঁচ এক এক রকম। কেস টেকিং এর মেন হচ্ছে তিনটে, আমি যেটা যার কাছ থেকে শিখেছি, যেখান থেকে শিখেছি, আমার বলতে কোনো দ্বিধা নেই, এইচএইচএফ এর কাছ থেকে শেখা কেস টেকিং এর তিনটে পার্ট, ম্যান ইন দ্য ডিজিজ, ডিজিজ ইন দ্য ম্যান, অ্যান্ড ম্যান এজ এ হোল। ভালো করে ক্লিয়ার করে নিন এই কনসেপ্টটা, এটা যে কত কাজে দিচ্ছে চাবিকাঠি আপনার কেস টেকিং এর। আপনার অনেক কিছু সুপারস্টিশিয়াস থিং, বায়াস থিং থেকে আপনি আনবায়াস হয়ে যাবেন। ম্যান ইন দ্য ডিজিজ, প্রথমে এটাতেই আপনারা ম্যাক্সিমাম আটকে থাকেন। দিস ইজ দ্য স্টেট অফ দ্য পেশেন্ট। একটা মানুষ ম্যান ইন দ্য ডিজিজ মানে অসুখ অবস্থায় সেই মানুষটা কিরকম, মানে আমি এখন ঠিক আছি, ভালো আছি, বসে আছি, আপনাদের সঙ্গে গল্প করছি, হঠাৎ করে আমার গায়ে চলে জ্বর চলে আসুন, বা কিছু একটা ভাইরাল ফ্লু হয়ে গেল, কিছু একটা হয়ে গেল, এই ম্যানটা এই ডিজিজ কন্ডিশনে কি প্রতিক্রিয়া আপনার সামনে দেখাবে। আমি কি এইভাবে এত ভিবে সিয়াসলি আপনাদের সঙ্গে কথা বলতে পারবো? পারবো না। আমার কথাবার্তার মধ্যে একটা চেঞ্জ চলে আসবে, শুতে ইচ্ছা করবে, বা ইরিটেবিলিটিস কিছু একটা আসবে। দিস ইজ দ্য ম্যান ইন দ্য ডিজিজ। ডিজিজের মধ্যে তার কি অবস্থা, পরিস্থিতিটা কি, তো এই স্টেটটা কি। আপনি যদি আমার বর্তমান স্টেট ধরে ওই জন্য দেখবেন, অনেক হোমিওপ্যাথ আমরা করি, মাইন্ড টেকনিকে, মানে এই ওষুধ এই এখনই বলে দিলাম, মানে আধ ঘন্টার মধ্যে খাওয়াতে হবে, নাহলে স্টেট চেঞ্জ হয়ে গেলে ওষুধ কাজ হবে না, এরকম করি না আমরা, এখানে সকলেই করেছি এরকম এরকম করেছি। তো এই স্টেট আপনি ওষুধ দেন বা না দেন, এই ওষুধ যদি না দেন, ইরিটেবিলিটিটা হয়তো এক্সট্রিম লেভেলে ভায়োলেন্সে চলে যাবে, তার মানে ইরিটেবিলিটি কিছুক্ষণ পরেও ভায়োলেন্সে যেতই যেতই, আজকে না হোক কালকে যেত, তখন আবার ওষুধ চেঞ্জ করতে হতো, আর সিমিলিপাম দিলে আপনার কাজ হতো, নো ডাউট, কোনো অসুবিধা নেই, করুন। আর একটা হচ্ছে ডিজিজ ইন দ্য ম্যান, এই মানুষটার মধ্যে রোগটা আসলো কিভাবে, আসার পর তার মধ্যে কি কি পরিবর্তন আসলো। আমার লিভার ফাংশন টেস্ট খারাপ বেরিয়েছে, তাহলে এর পিছনে কজটা হচ্ছে কেন আমার লিভার ফাংশন টেস্ট খারাপ বেরোলো, আমি খারাপ আমার তখন লাইফ স্টাইলটা চলে আসলো, এই কারণটা খুঁজতে গিয়ে লাইফ স্টাইলটা চলে আসলো। তিনটের বেনিফিট এবং তিনটের কনস প্রনস সব বলে দেবো আজকে। তো এ ডিজিজ ইন দ্য ম্যান, এই অসুখের মধ্যে মানুষের মধ্যে অসুখটা আসলো কিভাবে, কেনই বা আসলো, আমার সুগার নেই আপনার সুগার হলো কেন, এটা একটা কনসেপ্ট আমরা কিন্তু ধরতে পারি। আর একটা কনসেপ্ট হচ্ছে ম্যান অ্যাজ এ হোল। ম্যান অ্যাজ এ হোল মানে রোগটা কেনই আসলো, রোগটা আসলো আসলো ঠিক আছে, তার আশেপাশে পরিবেশের সঙ্গে সম্পর্ক কি, লোকটার সোশিও ইকোনমিক স্ট্যাটাস কিরকম, লোকটার ব্যবহার কিরকম, লোকটা চাকরি করে না ব্যবসা করে, তার টোটাল ক্যারেক্টারিস্টিকটা আমার জানার দরকার আছে। তাহলে প্রথমটা হচ্ছে ডিজিজ ইন ম্যান ইন দ্য ডিজিজ, এটা হচ্ছে প্রেজেন্ট স্টেট অফ দ্য পেশেন্ট। একটা রোগ মানুষ 6 বছর ধরে কষ্ট পাচ্ছে, আপনার কাছে চিকিৎসা করতে এসে আপনি কি বলতে চাইছেন, আপনার চাওয়াটা কি, আপনার কাছে আপনি আমার কাছে এসছেন কেন, এটা স্টেট অফ দ্য পার্সন। তার কালকে মনে হয়েছে, একজনের কাছে শুনেছে আপনার ওষুধে ভালো হয়ে গেছে, তাই সে চলে এসেছে, দ্যাট ইজ ইম্প্রেশনেবল, এটা কালকে রাতেই তৈরি হয়েছে, রোগ 6 বছর ধরে ভুগছে, এই আপনি ওষুধ দেন না দেন, দুদিন ছাড়া আপনার যদি চেম্বারে নাও থাকেন, দুদিন পর অন্য ডাক্তারের কাছে যেত, ইম্প্রেশনেবলটা কেটে যেত আপনার, ওষুধ দেন না দেন, এই স্টেট চেঞ্জ হবে। সুতরাং রোগ যত পুরনো হবে আপনাকে তত ব্যাক হিস্ট্রিতে যেতে হবে, তার মানে ডিজিজ ইন দ্য ম্যানে যেতে হবে। ডিজিজ ইন দ্য ম্যানে যেতে গিয়ে সমস্যা কি হয়, আপনার কাছে লিভার সমস্যা নিয়ে এসেছে, তার আগে হয়তো টিবি হয়েছিল, আপনি লিভার সমস্যার কজ ধরে ট্রিটমেন্ট করলেন, সেরে গেল, ভালো হলো, পরবর্তীকালে আবার কিছু একটা সমস্যা হলো, মানুষ অসুস্থ হবে, দেখা গেলো টিবির সঙ্গে লিঙ্ক আছে সাইকোলজিক্যালি, টিবিটা সারেনি, যে কারণে টিবিটা হয়েছিল সেটা সাপ্রেস হওয়ার পর আজকে লিভার ডিজিজ হয়েছে, তাহলে আপনি প্রপার কজে যেতে পারলেন। তাহলে ম্যান এজ এ হলে কি করবেন, ম্যান এজ এ হলে করতে হবে আপনাকে টোটালিটি অফ সিমটম নিতে হবে, একটা মানুষের ব্যাক হিস্ট্রি জানতে হবে। আপনাদের মনে হবে 1 ঘন্টা 1.5 ঘন্টা লাগে, হ্যাঁ লাগে, যত বেশি প্র্যাকটিস করবেন, যত বেশি আপনার ইভালুয়েশন হবে টেস্টিং নিয়ে, তত বেশি টেস্টিং ছোট হবে, এবং যত বেশি আপনার মেডিসিনের আয়ত্ত বেশি আসবে, তত বেশি আপনার প্রেসক্রিপশন আরো ছোট হবে, কারণ আপনি ইভালুয়েশনটা তাড়াতাড়ি ধরে নিতে পারবেন। টোটাল অফ দ্য পেশেন্টের ইয়েটা জানতে হবে, সে কি করে, তার ইনকাম কত, এই ইনকামে তার সংসার চলে কিভাবে। আচ্ছা সংসার চলছে না, ঠিক আছে, তাহলে তার জন্য আপনার বাড়িতে মানে পরিবেশ কিরকম, আপনাকে কি ধার আছে, লোন আছে, টোটাল কস্টটা জানতে হবে, একটা মানুষ অসুস্থ হচ্ছে কেন বারবার। দিস ইজ দ্য সিম্পল ফান্ডা। তা আমরা পার্সন এজ এ হোলটাকে বেশিরভাগ কনসিডার করার চেষ্টা করি, অ্যাকুট স্টেজে ম্যান ইন এ ডিজিজ, অ্যাকুট স্টেজে আমরা এটা নেওয়ার চেষ্টা করি।
জ্বর হয়েছে 2 দিন হয়েছে, বেশিক্ষণ হয়নি, 2 দিন ধরে জ্বরে ভুগছে, ওষুধ কাজ হচ্ছে না, বেশি দূরে যাবো না, দরকার পড়ে না, করবেনও না, দরকারও নেই। কিন্তু পার্সন এজ এ হোল যদি একটা মানুষের বার করতে পারেন এবং তার সঙ্গে প্রেজেন্ট, মহান্তি সাহেব গুরু একটা ভালো কথা বলতেন, এট প্রেজেন্ট স্টেটের সাথে যদি হিস্ট্রি অফ দ্য পেশেন্টের কজ অফ দ্য ডিজিজ মিলিয়ে দিতে পারেন তাহলে ওর থেকে বেস্ট প্রেসক্রিপশন হয় না। একটা মানুষ জ্বরে পড়েছে, 7 দিন ধরে জ্বর আছে, যাবো যাবো, যাওয়া হয় না, ডাক্তারখানা খালি অনেকক্ষণ বসে থাকতে হবে, ফ্রিবুলাস আপনি পেয়ে গেলেন, ফ্রিবুলাস পেয়ে গেলেন, আপনি বেলোডোনা দেবেন বলে বসে আছেন, আপনি হিস্ট্রি নিলেন, আচ্ছা জ্বর হওয়ার আগে কোনো সমস্যা হয়েছিল, ঝামেলা হয়েছিল কারোর সাথে, ডিজি চিন্তা মেনে যাচ্ছে না, হ্যাঁ অফিসের বসের সঙ্গে একটু ঝামেলা হয়েছিল, আমি একটু ক্যাজুয়ালি তো আমি একটু আগেই চলে গেছিলাম, অফিসের বসের সাথে ঝামেলা হয়েছিল বলে খুব বকাঝকা করেছে, মেজাজটা তখন গরম হয়ে গেছিল কিন্তু বলতে পারিনি, হ্যাঁ যার কারণে তারপরের দিন থেকে জ্বরে পড়েছি। ফ্রিবুলাস কেটে গেল, কিন্তু কাটতে শিখতে হবে। কেন কেটে গেল? বেলোডোনা কখনো অ্যাঙ্গার সাপ্রেসে থাকবেই না, বেলোডোনা ফ্রিবুলাস মানুষ, লাইট রেড মানুষ, ও কে কি বলে কোনো যায় আসে না, হিটলেস, অত কানে গুরুত্ব দেবে না, ও গুরুত্ব দিয়েছে কি জ্বরে পড়েছে, কিন্তু তার প্রেজেন্ট স্টেট একটু ফ্রিবুলাস টাইপের, তার মানে গুরুত্ব কোনটা, কজ অফ দ্য ডিজিজে চলে গেলাম। একটা মানুষ অসুস্থ হলো কেন? আমি একটু ক্লিয়ার করতে পারছি আশা করি আপনাদেরকে, আপনাদের মধ্যে কনফিউশন শুরু হয়েছে, ফ্রিবুলাসের ফ্রিবুলাসের মতো লাগছে, আবার ইমবেসিলিটির মতো লাগছে, কোনটা নেব কোনটা ছাড়বো, তখন আপনারা ভুল করেন কি, ভালো করে ডিকশনারি খুলে রুব্রিকের মধ্যে পার্থক্য বুঝতে চলে যান, আচ্ছা এখানে কোনটা খাটবে, খাটানোর কোনো দরকার নেই, অলরেডি খেটে আছে সব, আপনাকে শুধু ধরতে হবে, আপনার কিচ্ছু করার নেই, কেস টিকিং এ আপনার মাথা কাজে লাগবে না, আপনার ইন্টেলিজেন্সি কাজে লাগবে না, প্রপার কেস টিকিংটা আপনাকে, হিস্ট্রিটা জানতে হবে, ফ্রিবুলাস নেবো না ইমবেসিলিটি নেবো, তখন আপনার ইন্টেলিজেন্সি নয় ইন্টালেকচুয়ালিটি কাজ কাজে দেবে, আপনাকে বুদ্ধিমত্তা ওখানে কাজে লাগাতে হবে, আমি কোনটাকে নেব কোনটাকে ছাড়বো, এগুলো আপনাদের সঙ্গে সবার সাথে হয়। অ্যাংজাইটি ফিউচার নেব না ফিয়ার পোভার্টি নেব, কি নেব, অনেক সময় হয়, আমি গ্যারেন্টি দিয়ে বলছি, এখানে যতজন আছে সবার সঙ্গে এরকম ঘটে, সিমিলার রুব্রিক চলে আসে, ফিয়ার পোভার্টি নেব না ফিয়ার ফাস্টিং নেব, মাথা আর কাজ করে, কেন করছেন জানেন, আপনারা শুধু রুব্রিকের পিছনে ছুটছেন, কেসটাকে পুরো কমপ্লিট করছেন না, করুন কমপ্লিট, কেন ভয় করছিস বাবা তুই ফিয়ার পোভার্টির? চলো আসিক, একদম আসিক যে কথাটা বলছে এটাই এটাই কেস্টিং এর ফরম্যাট, যদি কিছু ফরম্যাট থেকে থাকে কেস্টিং এর, তো এটাই ফরম্যাট যে আমাদের চোখ বুঝে প্রথমে কেস শুনতে হবে, খুব অ্যাকিউটই হোক আর খুব ক্রনিকই হোক। আমি একটা ছোট্ট একটা কেসের ছোট্ট একটা উদাহরণ দিলে আসিকের কথাটা একদম ক্লিয়ার হয়ে যাবে জলের মতো। আমার কাছে একটা পেশেন্ট এসেছিল, তার 3 মাস ধরে জ্বর ছাড়ছে না, 3 মাস পাইরেক্সিও পান্ডন অরিজিন ডায়াগনোজ হয়েছে, হসপিটাল নামে ভর্তিও ছিল। পেশেন্টের জ্বর আসার কারণ হলো তার বাবা তাকে, তার বাবা তার মাকে ছেড়ে চলে যায়, এরকম একটা হিস্ট্রি তার, তার অ্যাকিউট কন্ডিশন ধরে তাকে আমি তার প্রেজেন্টেশন ধরে, তার প্রেজেন্টেশনের মধ্যে কমিউনিকেটিভ, তার প্রেজেন্টেশনের মধ্যে হাসি ভাব, তার প্রেজেন্টেশনের মধ্যে মানে একটা চুলবুলে ভাব, লাইট ভাব দেখে আমি ওকে ফসফরাস প্রেসক্রিপশন করেছি, আমি ইগনেসিয়া প্রেসক্রিপশন করেছি, কার্সিনোসিন প্রেসক্রিপশন করেছি, কোনো কাজ হয়নি। তার মা প্রতিবার মায়ের সাথেই আসে, এবারে ঘটনা ঘটলো 4th বেলা। কেন ম্যান অ্যাজ এ হোল কতটা গুরুত্বপূর্ণ, আপনি অ্যাকিউটের ক্ষেত্রেও বা ক্রনিকের ক্ষেত্রেও, ম্যান অ্যাজ এ হোল কতটা গুরুত্বপূর্ণ। বাচ্চাটা বসে আছে, আমি যখন জিজ্ঞেস করলাম ওর হিস্ট্রিটা বলুন আমাকে ছোটবেলা থেকে কি কি গেছে ওর ওপর দিয়ে, তো বলতে বলতে ওর মা বললো যে ওর যখন বয়স 6 বছর, এখন বাচ্চাটার বয়স 9 বছর, তখন ওর বাবা ওকে ছেড়ে চলে যায়। তো ইদানিং বছর খানেক আগে স্কুলেতে ওর বন্ধু জিজ্ঞেস করে, হ্যাঁ তোর বাবার নাম কি রে, তোর মাই আসে গার্জিয়ান মিটিং এ, তোর বাবা আসে না কেন? এই হলো সূত্রপাত, এই ঘটনার পর থেকে তার মেয়ের বাড়ি ফেরার পর থেকে জ্বর, যতবার তার মা কথাটা বলতে যাচ্ছে ততবার মেয়েটা মাকে চেপে দিচ্ছে, হাতে চেপে দিচ্ছে, হাতে চেপে দিচ্ছে। আর মেয়ে এই কথাটা যখন বলতে গেল আমাকে, মানে বলতে তো চাইলই না, যতবারই বলতে গেল ততবারই, না না ওইটা আমার কোনো সমস্যা না, না না ওইটা আমার কোনো সমস্যা না, কেউ বলবেন মেডিসিন কি, ট্রাই করবেন কেউ? দিস ইজ ম্যান অ্যাজ এ হোল, এই মানুষটা প্রথম থেকেই সিক্রেটিভ, তার উইক পয়েন্ট কারোর কাছে শেয়ার করব না, তার উইক জায়গায় আমি কাউকে ঢুকতে দেবো না। আর এই উইক পয়েন্টটা দিয়ে যদি কেউ কথা বলে থাকে সেটা হলো আমার রোগের কারণ। ইয়েস গোপীনাথ স্যার, দিস ইজ ন্যাটামিউর, ম্যান অ্যাজ এ হোল আমাদের বুঝতে হবে এই কারণে। ওকে,
ये सिखाने के बात नहीं है, आपको खुद सीखना पड़ेगा, आपको खुद बाहर निकलना पड़ेगा। मेरा जो नेट और पेशेंट का जो ऑरा है मेरा, मैं दो रूब्रिक ढूंढता हूं पेशेंट के अंदर, एक रहता है फियर ऑफ फॉलिंग एंड डिग्निटी। ये दो मेरा नेट और प्रिस्क्रिप्शन का करने का नजरिया है, मैं देखता हूं ये है कि नहीं है। अगर है तो ये तो नेट और श्योर शॉट है। डिग्निटी फॉल ना हो जाए, वहां से मेरा डिग्निटी खत्म ना हो जाए, इसीलिए उसको पकड़ के रखना चाहता है, इसीलिए वो हार्मोनी में रहता है और जो करता है दिखावे के लिए करता है, अपने डिग्निटी को पकड़ के रखने के लिए करता है। तो हर एक को अपना अपना ऑरा बनाना पड़ेगा। मैं बता दिया आप इसको फॉलो करेंगे नहीं होगा, आपको नेटमूर मेट्रिया मेडिकल से पढ़ना पड़ेगा सबको। आपका खुद का एक ऑरा आएगा अंदर, और गलत हो सही हो जो भी हो उसको प्रैक्टिस करना पड़ेगा, उसके बाद आपको आएगा। कोई आपको सिखा नहीं देगा, कोई भी, हम लोग भी नहीं। मेरा क्लास मत करो, करने का जरूरत नहीं, बोलता है बहुत ले सेमिनार करो, हैंग करो, ये करो, इससे सीखना कुछ नहीं होगा जब तक आप खुद लर्न नहीं करोगे। हम लोग प्रोसेस सिखा सकते हैं आपको जो कोई नहीं बताता है, प्रोसेस सीखना, प्रेमरी को क्रैक करना है, ये सीखिए और अपने आप स्टडी कीजिए, अपने स्टडी रूम में, घर पे या क्लिनिक में जो भी हो, आपको खुद पढ़ना पड़ेगा फिर आप कर सकते हैं, नहीं तो कोई भी आपको सिखा नहीं सकता इस दुनिया में। जितना भी सेमिनार कर लीजिए आप, जितना भी वेबिनार कर लीजिए, आपको खुद सीखना पड़ेगा और ऑब्स्टिनेसी से बाहर निकलना पड़ेगा, इवोल्यूशन को एक्सेप्ट करना पड़ेगा, जो नया आ रहा है जो भी आएगा आपको सीखना पड़ेगा और आपको खुद इवेल्युएट करके आपको उस रास्ते पे जाना पड़ेगा। पॉली कीजिए, मदर टिंचर दीजिए, आप क्लासिकल कीजिए, आप जो भी कीजिए, आपका खुद का थॉट प्रोसेस होना चाहिए, कोई इम्प्रेशनेबल रूब्रिक अंदर आना देना नहीं चाहिए एकदम। सबसे सीखना पड़ेगा, उसके बाद आपको डिसाइड करना पड़ेगा मुझे कौन सा थ्योरी लगाना है पेशेंट के अंदर। ओके सुशोभन, यू मे स्पीक समथिंग। आपने बोला था डॉक्टर अपने डिग्निटी को होल्ड करके रखना चाहता है ना, क्योंकि मेरे अंदर जो कमियां है उस छुपा लेंगे हम, ये नट्टामयूर है। तो जेटा बोला यार, जे नट्टामयूर जब डिग्निटी धरे चले, जे केउ आमार आमार दुर्बल जायगाय, आमार वीक पॉइंटे केउ जेनो आंगुल ना तोले, आमार बोलते नट्टामयूर, नट्टामयूर फैमिली एंड नट्टामयूर फैमिली वाला बंदा, तो एटा नट्टामयूर चले। ফয়রাস ক্যাজিপোটাম একটা মেডিসিন আছে, এই মেডিসিনটা খুব পাশাপাশি চলে, কারণ ক্যাজিপোটামের একটা ফিলিং এই পেশেন্টটা জ্বরের ক্ষেত্রে ক্যাজিপোটামের কথাও ভাবা যায়। ক্যাজিপোটামের ফিলিংসটা কি, আমার ইমেজ আমি বানিয়ে চলবো, নিজের ইমেজ, নিজের নিজের একটা ইমেজ থাকে, নিজের ইমেজকে আমার এমন কোনো কথা হবে না আমার ইমেজ নষ্ট হয়। দিস ইজ ক্যাজিপোটাম। জয়সা নাট্যামুর হতো ক্যাজিপোটাম সেম অবশ্যই চলতা হয়, लेकिन एक डिफरेंस है, नेटमयूर वो दिखावा करता है, सेंसिटिव मोरल इंप्रेशन है, वो दिखावा करता है। अगर मैं हारमोनी मेंटेन नहीं करूंगा ऑफिस में हो या घर पे, उसका मन नहीं है लेकिन करता है डिग्निटी पकड़ने के लिए, वो करता है। तो मेरा डिग्निटी हार्ट हो सकता है, कोई मुझे उंगली उठा सकता है, लेकिन कैजुपटम जो होता है ना, वो ऐसा बंदा है, वो बंदी नहीं है, वो किसी का बारे में सोचता ही नहीं है, मैं ठीक हूं तो सब ठीक है, दुनिया भुला भला बोले जो भी बोले, मेरा डिग्निटी मेरे पास है, दुनिया क्या बोलता है बाहर में जाए, मैं अपने आप को ठीक रास्ते से लेके जाऊंगा। इसमें दूसरों को बुरा लगे तो लगे, दूसरों को अच्छा लगे तो लगे, मुझसे कोई ही नहीं। मेरे अंदर की जो ईमानदारी है, मेरे अंदर की जो डिग्निटी है, वो हार्ट ना होता है, मैं अपनी नजर में खुद छोटा नहीं होना चाहता हूं, इसीलिए कैजुपटम कैजुपटम होता है, नट्टमुन नट्टमुन होता है। तो इसको आपको खुद निकालना पड़ेगा, मैं बता दिया, आप लिख लिया नोट करके, कुछ नहीं होगा, पेशेंट में पकड़ नहीं पा पाओगे आप लोग, आपको खुद मेट्रिया मेडिका जाके खंगालना पड़ेगा, जो नेटमुन नेटमुर क्यों है, कैजिपोटम कैजिपोटम क्यों है। ये बात ये ऑनेस्टी का बात है, जो मानते सर को हम लोग गुरु मानते, क्यों बोलते ऑनेस्टी से, वो बताते थे कहाँ से पढ़ा है भाई, कैसे पढ़ा है वो बताते थे। तो आप लोग ये ऑनेस्टी हम लोग रखते हैं कि बता देते, आपको खुद पढ़ना पड़ेगा। अगर यहाँ पर कोई श्योर शॉट होम्योपैथी के लिए आया है तो माफ कीजिएगा, ये क्लास उन लोगों के लिए नहीं है, आपको हम लोग दिशा दिखा सकते हैं, हम लोग कैसे प्रैक्टिस करते हैं और हम लोग कैसे पकड़ते हैं, इसके पीछे आपको खूब इंडस्ट्रियस होना पड़ेगा। चलो केस दिखाते हैं। हाँ सुशमंदर, आप लोग जब डिग्निटी पकड़ लेंगे ना, एक केस का है, केस के साथ डिग्निटी है, तो ये 5-6 जो मेडिसिन है उस मेडिसिन में आपको डीडी करना होगा। ये डिग्निटी सेल्फ इमेजिन करते हैं, इसको इंसल्ट नहीं किया बट वो इमेजिन कर रहा है, तो स्टेपिसाइक्लिया हो गया। डिग्निटी के जैसा वो इंडिग्नेशन फील कर रहा है, जैसे वो नेटमयूर, लेकिन काजीपोटम जो है ना, वो उसको इमेज इमेज खुद का इमेज, कैलिसिलिकेटा कह के एक मेडिसिन होता है, जिसका फैमिली का इमेज उसको उसके बहुत जरूरत होता है, फैमिली का इमेज, मेरा फैमिली, फैमिली के इमेज के इमेज को सही रखने के लिए वो डोमिनेटेड। काजू और काली सिलिकेट एक साथ चलेगा, काजू और काली सिलिकेट एक साथ चलेगा। तो डीडी कैसे कर रहे हैं हम लोग, पढ़ते हैं हम एक एक रूब्रिक फ्रेम बाय फ्रेम पढ़ते हैं, मेट्रिया मेडिका एक एक लाइन पढ़ते हैं,
ये लोग बॉयस्टिंग करने की जरूरत नहीं, हम लोग जो करते बोलते हैं। तो दोनों का डिफरेंस है, मेरा पापा मेरी मम्मी ऐसा ही था है, मेरा मेरा परिवार ऐसा ही है, इसको मेंटेन करके रखना पड़ेगा। मैं प्यार नहीं कर सकता, मैं दोस्तों के साथ शाम के टाइम बाहर घूमने नहीं जा सकता, मेरा फैमिली ऐसा अलाउ नहीं, मेरा फैमिली ऐसा नहीं है। तो अपने फैमिली के बारे में सोचता है, कैजी पोटम खुद के बारे में सोचता है, मैं ऐसा बंदी नहीं हो सकता हूँ, मैं ऐसा बंदा नहीं हो सकता हूँ, मैं ईमानदार हूं, मैं अपने जगह ईमानदार हूं, मुझे ईमानदार रखना पड़ेगा अपने बारे में। वहां पर डीडी आएगा, तुम ऐसा क्यों कर रहे हो, एक फैमिली के बाद बताएगा, और मेरा पापा मेयर है, मेरा पापा मेजर है, मेरा पापा डॉक्टर है, मेरा पापा एक सरपंच है, कोई भी है, मेरा पापा है, मेरी मम्मी है, काली है ना, कॉन्फर्मिज्म थोड़ा तो आएगा ही उसमें। तो ऐसा इसीलिए मुझे ऐसा करना पड़ता है, मैं खुद से करता हूँ। हाँ, डोमिनेशन नहीं होगा यहाँ पर, मैं खुद से करता हूँ, मेरी मर्जी से करता हूँ, मुझे अच्छा लगता है अपने फैमिली के डिग्निटी को पकड़ के रखने के। और काजीपोटम होता है खुद के लिए करता है, अपने अच्छे अपने अंदर होना चाहिए, दूसरों को बुला वाला कहने से कुछ नहीं होता, अपने आप को ठीक करो, समाज ठीक हो जाएगा, एक काजूपटम बोलेगा। तो डीडी ऐसा करना पड़ेगा, तो आपको खुद पढ़ना पड़ेगा, आज ही पढ़ लीजिए काजूपटम और काली सिलिकॉन, आपको लगेगा कि रूब्रिक कहाँ मिलेगा। अरे यार, फ्री में है, रेडर खोलिए, रूब्रिक का चार्ट निकालिए, पढ़िए, काली सिलिकेट का स्वयं सर्च कीजिए, करो आपके गूगल सर्च कीजिए, तो आप ढूंढने से तो खुदा मिल जाता है, ये तो रेमेडी है यार, मिलेगा फ्री में ही मिलेगा। तो खुद कोशिश करना चाहिए, हम लोग कोशिश ही नहीं करते हैं, और हम लोग दूसरों को खुदा बना देते हैं, अरे क्या डॉक्टर है, अरे क्या सर है, कुछ नहीं है, सब कुछ हम लोग यहाँ पर जब सब सेम लेवल है, जो ज्यादा रहा है उसका प्रिस्क्रिप्शन ज्यादा अच्छा हो रहा है, बात यही खत्म। तो हम लोग आज दो केस दिखाएंगे, दो केस दिखा, वो दो ही चिल्ड्रन का केस है, दो ही बच्चे का केस है, आप लोग देखिए, डिसाइड कीजिए। एक तो सीवियर पैथोलॉजी है, और अगर उसको होम्योपैथी नहीं पड़ता तो वो बच्चा आज क्या होता, आप लोग देखने के बाद आपको पता चलेगा। तो मेरा प्रिस्क्रिप्शन 4 मिनट में हो गया था, तो रिकॉर्डिंग बाकी जो 10-15 मिनट का एक्स्ट्रा रिकॉर्डिंग है, उसका वीडियो रिकॉर्डिंग नहीं है, ऑडियो रिकॉर्डिंग है, वो स्टिल हो जाएगा। तो आप केस देख लीजिए, हाई रेस फीवर आया था, फीवर के बाद कम नहीं हो रहा था, उसके बाद उसको इंजेक्शन दिया गया था फीवर के लिए, इस इंजेक्शन देने के बाद उसका एक पैर पूरा पार्शियल पैरालिसिस हो गया, तो वो चल नहीं पा रहा था। उसके बाद वो लोग फिजियोथेरापी किया, स्पेशलिस्ट को दिखाया, कुछ नहीं हो सकता बोल दिया, उसके बाद होम्योपैथी के पास आया और हमारे ट्रीटमेंट में आया। आने के बाद कैसे टेस्टिंग किया, क्या देखा मैंने, आप लोग देखे। और दूसरा जो केस है, उसका नेजल पॉलिप था बच्चे का, और उसका सर्दी खांसी नहीं जा रहा था, इसके रिगार्डिंग हमारे पास आया था, तो उसका भी फॉलो अप आपको दिखाएंगे, केस दिखाएंगे, दोनों केस देखिए, अलग है, एक ही रेमेडी है, डीडी है, क्या है, कुछ है, आप लोग एनालिसिस कीजिए, और हम केस दिखाने जा रहे हैं। केस देखिए, मजेदार केस है, सीखने वाला केस है, समझने वाला केस है, बहुत इंटरेस्टिंग केस है। दो केस दिखाएंगे, एक केस दिखाते थे लेकिन मुझे लगा दो केस जानना जरूरी है, किसी लिए मेटेरिया मेडिकल जरूरत है। चलो, सिर्फ डीडी से प्रिस्क्रिप्शन हुआ है, मैंने कोई रूब्रिक नहीं लिया नहीं, सिर्फ मैंने डीडी करते गया अंदर ही, मन के अंदर, और जो रेमेडी मेरे समझ में आया वो प्रिस्क्राइब किया, उसके बाद क्या हुआ देखिए, चलो शेयर करते हैं। इसका फर्स्ट केस, यहाँ पर सब डेट दिया हुआ है, कब से केस चालू हुआ है, कब से चल रहा है, 2021 का केस था, 2023 तक चला केस, क्यों चला ये भी बताएंगे। और एक बात, जो हम लोग हड़बड़ी कर देते हैं, मतलब माइंड टेक्निक कर रहे हैं तो हम लोग सुपर ह्यूमन हो गए, अभी आज हुआ है तो 2 दिन के अंदर ठीक करना पड़ेगा रोगी को, ये भी कॉन्सेप्ट गलत है। एक्यूट में वो चला जाएगा, और अगर दवाई दो ना दो वो चला जाएगा, वही पकड़ के बैठे है, आज मेडिसिन दिया 2 दिन के अंदर, 7 दिन के अंदर, 2 महीने के अंदर पेशेंट को ठीक होना पड़ेगा, गलत है, ये कॉन्सेप्ट भी गलत है, नहीं तो मेडिसिन आप लोग चेंज कर देता है, होता है कि नहीं होता है, अपना मेडिसिन चेंज कर देना कि ना, 2 सप्ताह 3 सप्ताह मतलब कि जो रिजल्ट पाच ना चेंज कर दी, उन्हें हमारी प्रेस्क्रिप्शन मिल, क्योंकि कॉन्फिडेंट नहीं होता बेटर है प्रेस्क्रिप्शन के अंदर। नहीं, होलिस्टिक क्योर का मतलब कुछ अलग होता है, रियलिटी में आओ, ये फिल्म नहीं चल रहा है कि क्लाइमेक्स हमेशा अच्छा ही होगा। हम लोग जो केस सिलेक्ट करते हैं, आप लोगों को दिखाते हैं, कोई भी हो वो बेस्ट केस ही दिखाते हैं हम अपने क्लिनिक का, जो केस खराब हो जाता है उसको फिर कैसे रिवाइव करते हैं वो लोग नहीं दिखाते, नहीं तो कस्टमर नहीं आएगा, एकदम ट्रूथ टेलिंग द प्लेन है ये, रियलिटी ऐसा नहीं है बाबा, रियलिटी बहुत अलग है, जो क्लिनिक में बैठता है ना उसको पता है रियलिटी कैसा होता है। तो हर केस आपको 7 दिन 8 दिन 10 दिन में चला जाएगा ऐसा नहीं होता है, टाइम देना पड़ता है किसी केस को,
और अगर पेशेंट के अंदर कॉन्फिडेंस आ गया तो वो आपको छोड़ के नहीं जाएगा। अगर ठीक होगा आपको मुंह से बोलना पड़ेगा, आपको और आने का जरूरत नहीं है, मैं जो करता हूँ मैं बोल देता हूँ पेशेंट को, आपको और ट्रीटमेंट की कोई जरूरत नहीं है। चलो तो पेशेंट का नैरेशन हिस्ट्री दे रहा है उनका मम्मी पापा कैसे ऐसा हो गया, लेकिन आप लोग पेशेंट पे ऑब्जर्व करिए। बच्चों का जो केस होता है, बच्चा दर्द जो केस है, सिर्फ ऑब्जर्वेशन के ऊपर ही टिका हुआ है पूरा केस टेकिंग, तो ऑब्जर्व आपको मस्त जरूरी है। उसके साथ आपको हिस्ट्री मिलाना पड़ेगा, मोहंती सर जो बोल गया है प्रेजेंट स्टेट के साथ, अगर हिस्ट्री मिल गया दोनों का कॉम्बिनेशन जो हो आएगा डेंजरस कॉम्बिनेशन, वो पेशेंट ठीक होगा ही होगा। चलिए देख लेते हैं। ইঞ্জেকশন দেওয়ার পরে কিছুক্ষণ পরে দেখা গেল পা সিধা হয়ে পড়ে যাচ্ছিল, সিধা হয়ে পড়ে যাচ্ছিল। তো ওকে ফের বললাম, বললো একদিন দেখো, একদিন দেখলাম একটু পা ফেলছিল। তারপর কিছুদিন পরে আমি আর ওকে দেখালাম না, আমি শিশু সদনে নিয়ে গেলাম। হ্যাঁ, রুলামিন কে দেখেছিলাম। রুলামিন 15 দিন একটা ভিটামিন খালি সিরাপ দিল, বলে এটা খাওয়াও ঠিক হয়ে যাবে। তারপরে আর কোনোদিন না দেখে আমি শিশু সদনে নিয়ে গেলাম। ওখান থেকে বললো নার্ভের প্রবলেম, যার কারণে ওরা একটা মানে ফিজিওথেরাপি দেখিয়ে দিয়েছে। ওটা করাতে অনেকটা ক্লিয়ার। তারপরে 1 মাস পরে ওখানে নিয়ে যেতে ওরা পিজি। जो लोग हिंदी भाषी है वो जो मैंने हिस्ट्री बताया उसका पापा वही हिस्ट्री बता रहा है बच्चे का। आप सब ऑब्जर्व कीजिए पेशेंट को। পিজি তে নিয়ে যাওয়ার পরে ওরা একটার পর একটা ডিপার্টমেন্ট ঘোরাচ্ছে, কিন্তু ট্রিটমেন্ট হচ্ছে, যার কারণে বাধ্য হয়ে বলি না আর কোনোদিকে আমি এটা লাভ নেই, আমি একবার নিয়ে যাই। হাঁটতে বলে দেখতে পেয়ে গেছি, বুঝে গেছি বুঝে গেছি। বচ্চা তে নাম কে বেটা কে নাম হ্যাঁ হাত লগা কে সহলা কে পেশেন্ট চলা গিয়া এভি অবজার্ভ কাজ বাত হ্যাঁ ঠিক আছে বসে বসে পরে দেখছি সব स्पीकिंग मेरा हो गया, केस टेकिंग मेरा कंप्लीट हो गया, मैं मेडिसिन भी देने के लिए, लेकिन मुझे ये याद था कि मुझे पढ़ाना है केस को, मेडिसिन बच्चा कैसा होता है इसको पढ़ाना है, इसीलिए पूरा केस टेकिंग 25 मिनट तक किया हुआ है। लेकिन 25 मिनट तक नहीं लेंगे हम लोग, नहीं दिखाएंगे, हम बता देंगे क्या क्या है उस मेडिसिन का, जब थोड़ा बहुत जाननी करेंगे आज। तो मुझे पता था इसीलिए मैंने तब पूरा केस टेकिंग रहा। ट्रूली स्पीकिंग मेरा हो गया, मेरा रेमेडी आ गया दिमाग में, क्या रेमेडी है ये, ऐसा ही होगा, क्योंकि हर एक उंगली अलग होता है, हर एक उंगली अलग होता है, हर एक बंदा अलग होता है, तो हर एक मेडिसिन का ऑरा अलग होता है, तो आपको ऑरा खुद पढ़ना पड़ेगा। इस मेडिसिन का ऑरा मेरे पास ऐसा ही आता है, मैं देख सकता हूँ ऐसा ही। चलो छेड़ दो बाकी सब कन्फर्मेटिव है, अभी जो करेंगे सब कन्फर्मेटिव है। মানে এত চঞ্চল চলেছিল, আর প্রথম থেকে এই ফলটা ছিল না, হঠাৎ করে হলো। বারবার না এখানে একবার করে পাবে পাড়া এই একবারে খেতে আছে, আর আমি বলে সব তো হিন্দি মে নেই বাতা রাহা হুঁ ইসিলিয়ে কিউকি ক্লিনিক্যাল সিমটম বাতা রাহা হ্যায় থোড়া লিখায় হেটে হেটে পুরো বারবার পড়ে না মাফি খুলুক না খুলুক না খুলতে দাও না ওকে বারণ করবেন না दरवाजा खोलने की कोशिश कर रहा है बच्चा। बहुत बहुत मस्ती है ना बेटा, मम्मी बता रहे हैं बहुत दुष्ट है, बहुत ही बदमाश है बच्चा, लेकिन मेरे पास तो बदमाशी अभी तक दिखा नहीं था। चलो किचु नहीं पॉज हो गया है बच्चा, दरवाजा मुझे याद है केस पॉज हो गया बच्चा, दरवाजा खुल के बाहर गया, बाहर से फिर अंदर आया, मैं बता रहा हूँ। हिस्ट्री बता रहा है, हिस्ट्री का जरूरत नहीं है, हिस्ट्री मतलब क्या क्या वो ट्रीटमेंट किया हुआ है वो हम लोगों का जरूरत नहीं है, जरूरत के बाद हम लोग दिखाएंगे। ना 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 ना
बच्चे को मैंने एक चीज देने की कोशिश की उसके हाथ में, तो बच्चा पूछ रहा है क्या ये चीज है, कितना बच्चा पूछता है, ये स्ट्राइक होना चाहिए दिमाग में बच्चाटाके एक जिन देवर चेष्टा कर ना एटा ना। जो कुछ बच्चा ऐसे तो लपक के लूप लेता है, अरे जो मिल रहा है ले लो, कुछ बच्चा पप्पा के मम्मी की तरफ देखेगा लेंगे कि नहीं पूछेगा, लेकिन बच्चा डायरेक्ट मुझे पूछ रहा है क्या चीज दे रहे हो आप, दिस इज स्ट्राइकिंग, दिस इज अनकॉमन पिकुलर कैरेक्टरिस्टिक, सुन रहा इसमें डीडी करना पड़ेगा। जो पसंद नहीं आया वो लिया नहीं, नहीं लेंगे, वो देख लिया पूछ लिया क्या चीज है ये, उसका मतलब का नहीं है वो नहीं लेगा, मतलब ग्रीडी खत्म हो गया। अगर रूब्रिक में अगर कोई प्रिस्क्रिप्शन करना चाहेगा तो आपको समझना पड़ेगा ग्रीडी खत्म हो गया, ग्रीडी नहीं है इसमें, एवराइज भी नहीं है। সব জিনিস নেয় না, খেলা জিনিস নেবে না, উসকা মতলব কা চিজি লেতা হ্যায়, ওর যেটা পছন্দের জিনিস সেটাই নেবে। सिर्फ जो खेल खिलौना होता है या टीवी चलता है मोबाइल चलता है वही लेगा वो, दूसरा उसका मतलब का अगर चीज नहीं होगा तो नहीं लेगा, वो घूम देखेगा भी नहीं उसके तरफ, तो उसका हिस्ट्री अभी असली हिस्ट्री में जा रहा है, मम्मी पापा ये बता रहा है खेलना तुम्हें किले देवे जते दामी खेला के देख 8 घंटा पढ़ा देख पावे दे। कोई चीज पसंद आ गया खरीद के दो, आधा घंटे के अंदर उसका खत्म, सत्यानाश। बच्चा इतना चंचल है, इतना बदमाश है घर पे, आज घर से बड़ी नहीं गए और ओजन इसको भांगे ना, वो बोले नहीं खेला करो, नहीं खेला करो, तोड़ने के बाद उसको लेके भी खेलता है वो, तोड़ के कुछ बच्चा फिर दूसरा चीज के लिए जाता है, नहीं उसको लेके नहीं खेलेगा लेकिन उसको तोड़ के रहेगा। লেকে গয়া থা তো ওয়া পর ডাক্তার কে পাশে এক বড় আলমারি হ্যায়, মম্মি বাতা রহি হ্যায়, तो बच्चा पूछा डॉक्टर को इसका अंदर क्या है, तो डॉक्टर का बोला कैडबरी है, एक तुमको देता हूं लोगे, तुम अगले महीने आओगे तुमको देंगे। तो एक महीने बाद जब चाइल्ड स्पेशलिस्ट के पास उनका अपॉइंटमेंट था दूसरी बार फॉलोअप के, वहां तो वो उसको याद था, तो डॉक्टर को पूछ रहा आप बोले थे एक चॉकलेट देंगे, तो वही माँ बता रहे कि इसका इंटेलिजेंस इतना हाई है, इसको मेमोरी याद रहता है, और जो मतलब का चीज है वो उसको ही चाहिए, वो दूसरों को देने से नहीं हो, उसको ही चाहिए मतलब का चीज, उसका मतलब का चीज उसको चाहिए और वो याद रहता है उसको। रिकॉर्डिंग हुआ नहीं, वो ग्लिच चले ठीक সব জিনিস নেয় না, যেটা ওর পছন্দের সেটাই নেয়, হ্যাঁ ও সব জিনিস নেয় না, যেটা পছন্দ হবে সেটাই নেয়, সব খাবারও খায় না যেটা খুব পছন্দ সেটাই, অ্যাকচুয়ালি চুজি হ্যায় বান্দা বহুত চুজি হ্যায়, কি খায় তাহলে ভাত গুড়িয়ে গুড়িয়ে ভাত খাওয়ায়, হ্যাঁ যদি কখনো সকালে খাওয়ার ইচ্ছা যায় তো মনে হচ্ছে ইচ্ছা नुपुर पहना हुआ है, झनझन का आवाज आ रहा है, वो टहल रहा है एक जगह बैठ नहीं रहा है, पहले कैसे माँ के गोदी में बैठा था अभी टहल रहा है, तो माँ पूछ रहा है बैठो यहाँ पर, नहीं बैठेंगे,
তাহলে কি খাবে? ওই ওর মন মন্ত্রী মতো সেটা ওর ভালো লাগবে। কালকে যেরকম বিরিয়ানি খাওয়ার জন্য বলছিল হেল্প করছে, আজকে পিয়ারা সবাই বলে কিনেও এনেছে হাত দিয়ে উনি রয়েছে। আচ্ছা তারপর থেকে কিছু বলে না, আর দিয়ে হেঁকছে যে বেটায় কিছু মানে ও ভেঙে দিচ্ছে সেই ওরা বাবা কিনে এনে তো ভেঙে দিয়েছে। সেই খেলনাটা যদি কারোর হাতে দেখে সেটা নেবে, যে যদি বলি না ওটা নিতে নেই, ওর খেলনা তুমি ভেঙে দিয়েছো তোমার খেলনা তো আমি ধরবো, তুমি কেড়ে নেবো থেকে তুমি চলো। এক ইম্পর্টেন্ট বাত जो डीडी करने का जरूरत है, खुद का चीज तो जो चाहिए वो लेता है, दूसरा बच्चों का अगर कोई चीज उसको पसंद है तो क्या करता है, तो वो बोलता है मम्मी बता रहा है, खुद का टूट दिया जो चीज उसके हाथ में, खुद का टूट गया दूसरे का पसंद आ गया तो वो भी उसको चाहिए ही चाहिए, मुझे वो लाके दो, नहीं तो जीत करता रहता है। আচ্ছা ওকে বুঝিয়ে বললে বুঝে তখন। বাবা বাংলায় হচ্ছে তো রেকর্ডিং, আবার বাংলায় আমাকে রিপিট করতে হবে, আপনারা ভালো করে শুনুন। বুঝিয়ে বললে কি ভুলিয়ে দিতে হবে? হ্যাঁ ভুলিয়ে দিলে পরে আবার মনে পড়ে? হ্যাঁ পরে কি মনে পড়বে, দুই তিন দিন পরে মনে করবে। ওরা আবার কাদের যন্ত্র আমাদের পাড়ি রাখেনি, ওয়াইজেন যদি ক্ষতি দেখে নিয়েছে তো ওইগুলো নিয়ে খেলে আমি বুঝছি, বড় ভুলে গেছে আমি লুকিয়ে দিলাম তো দো দিন পেলে লে লি থে মেরে পাশ লাগেগা মে খেলুগা উসকো লেকর কোই ভি চিজ হোতা হ্যায় তো তো ক্যারেক্টার। তবে তুমি যদি ওরকম বলে যদি কোথাও ওদের পেয়েছে তুমি বললে যে নিয়ে চলে গেছে খুব এত মাথায় বুদ্ধি না, মানে বড় মানুষদের মতো কথা বলে, দুটো দাদা দুতলার উপরে থেকে দুতলার উপরে খেলে উঠে যাবে, আমি যে দেখো ডাকি আরো বলে আমার বলে খেয়ে দিয়ে যদি না তুমি খেয়াল করো যে বারণ করলে বকলেন अगर उसको डांटना पड़े जब बहुत ज्यादा बदमाशी कर रहा है अनेक बेसी दुष्टुमी कर से तो उसको तो आप लोग क्या करते हो, कैसे कंट्रोल करते हो ये भी पूछना होगा, तो आपके सपोर्ट करते हो? नहीं हम लोग डांटते हैं कभी कभी मारते भी है तो तब रोने लग जाता है, तो बता रही है ठंडा पानी में जाने के लिए जीत करता है, नहाने के लिए जीत करता है। এখানে আসার কথা বললে রাজি হয়ে গেল? হ্যাঁ ডক্টর কে পাশ জানা চাহতা হ্যাঁ কি নেই চাহতা হ্যাঁ তো মানে পুচা ও জব বলে ডাক্তার কে পাস জানা কি বলা বলে নেই চলেন গে যেখানে নিয়ে আসে গে আমরা বহুত পছন্দ হে যা লেকে যায়েঙ্গে ওই হ্যাঁ
तो मतलब क्लासिकली जो बच्चों का सिम्टम होता है एक बच्चे के अंदर की रहता है मोबाइल है कार्टून देख हम लोग ज्यादा नहीं दिखा रहे हैं क्योंकि 2021 में आईपीआर में अपना पहला चालू हुआ सीखने के लिए, तो अभी अननेसेसरी सवाल बहुत ज्यादा किया था तो वो लोग सुनाने की जरूरत नहीं है, फॉलो अप देखते हैं। और डीडी से प्रिस्क्रिप्शन हुआ है ये बता रहे हैं फिर से आपको, डीडी में प्रिस्क्रिप्शन हुआ है तो मेडिसिन का कोर पकड़ के, तो हम लोग चलो फॉलो अप देख लेते हैं, उसके बाद दूसरा केस दिखाएंगे, दोनों का एनालिसिस पूछेंगे, उसके बाद हम लोग मेडिसिन में जाएंगे। कफ হয়েছে কাশি হচ্ছে তাই তো সর্দি হয়েছে একটা ওষুধ খাওয়ার পরে হ্যাঁ এই ফোনটা দেবে কা দেখি कैसे धीरे धीरे नीचे गया, देखिए यही तो क्रैक्स होता है रेवड़ी का, कैसे धीरे धीरे नीचे मैं माँ की गोदी से उतरा, देखिए फिर से दिखा रहा हूँ, ये सब सीखने का चीज है। कुछ बच्चे करता है ना ऐसा, मतलब उस टाइप का रेमेडी नहीं है, नहीं बेटा का छोड़ देगा नीचे चला जाएगा, लेकिन कैसा कैसा नीचे गया ये भी सीखने का। আমি ওটাই দেখছি আগে আগে কি হতো বলো, আগে পা ফেলে এখন তাই তো তুলে নে ওখানে যাও তুমি ওখানে যাও খুদ আয়া মেরে পাস পহলি বার হাত সাইলেন্স পে পুছা তেরা নাম কে হ্যায় চলা গিয়া তো খুদ আয়া মেরে পাস মতলব রেমেডি কাম কর রহা হ্যায় মেরা ও পায়ের মে নাহি দেখতা হুঁ মেরা রেমেডি কাম কর মুরি পুছ রহা হ্যায় কিয়া দোগে আপ আজ কিয়া দোগে মেরে কো দেবো একটা জিনিস রিমার্কেবল চেঞ্জ নাহি আয়া হ্যায় পায়ের কে আগর দেখেঙ্গে লেকিন প্রেসক্রিপশন মেরা চেঞ্জ আয়া হ্যায় जो मैं चाहता था वो आ गया, मतलब मेडिसिन मेरा सही है, तो क्या करेंगे पोसोलॉजी भी जानना जरूरी है, बताएंगे सब बता। नो चेंज इन पैथोलॉजिकल कंडीशन, नो चेंज, आई रिपीट नो चेंज, जैसा पहला दिन था वैसा ही है दूसरा फॉलो अप में, लेकिन मैंने रेमेडी चेंज नहीं किया, पोटेंसी भी चेंज नहीं किया, क्योंकि मुझे जो चेंज चाहिए था वो मुझे मिल गया है, ये भी सीखना है। पाप पूरा फैल रहा है, हां पाप पूरा फैल छे, हां तो पाटा ठंडा है, मम्मी पापा बता रहे हैं वो पहले से चेंज हुआ है, पैर ठीक से फेंक रहा है अभी, पहले तो पूरा पैर नहीं जाता था नीचे लेकिन अब जा रहा है, लेकिन मेरा सेटिस्फेक्शन नहीं हुआ है, नो चेंज, लेकिन मेडिसिन चेंज नहीं हुआ है। हटो ओदिके दूर जाओ, ओखने दूर जाओ, मिष्टी औषध दबो, नो चेंज, नो चेंज, जैसा था वैसा ही चल रहा है, नो चेंज, इसीलिए इस केस को आप लोगों के आज दिखाना का जरूरत है, मेडिसिन मत चेंज करो अगर अपने आप कॉन्फिडेंस है मेरा जो रेमेडी और सही है, लेकिन जो ऑब्जर्व किया था वो चेंज हो गया है, मतलब मेडिसिन मेरा सही है, फिजिकल प्रॉब्लम नो चेंज। তোমাকে মিষ্টি ওষুধ, মামাকে কি দেবে মেরে কো কিয়া দোগে, দেবো নাও দিচ্ছি দিজিয়ে, পহলা দিন নাই থা এ সব, তোমার কি নাম বলো, তোমার নামটা বলে দাও, কি নাম পুছা ফির সে ওই মুহ ঘুমা লিয়া, মতলব রিপিটেশন চাইয়ে ইয়া পর, থোড়া থোড়া চেঞ্জ আয়া হ্যায়, জাদা নাই আয়া হ্যায়, পুরা নাই আয়া হ্যায়, চেঞ্জ আয়া হ্যায়, মতলব नो हायर पोटेंसी नो लोअर पोटेंसी, रिपीटेशन ऑफ द डोज, जो डोज दिया था 2-3 महीना पहले वही डोज को रिपीट करना पड़ेगा, चेंज ऐसा देखते हैं, पैथोलॉजी से चेंज नहीं मिलेगा आपको, आप जिसमें प्रिस्क्रिप्शन कर रहा है जिस रूब्रिक पकड़ के प्रिस्क्रिप्शन कर रहा है उसके अंदर चेंज आना चाहिए, चेंज आ रहा है कि नहीं आ रहा है, थोड़ा आया है थोड़ा बाकी है, मतलब रिपीटेशन जरूरत है, दोनों समय मतलब फॉलो अप देखिए कैसे कैसे हुआ है, पहला था
20/10/2021, फर्स्ट फॉलो अप कब आया 27/10/2021, थर्ड फॉलो अप 27/11/2021, फोर्थ फॉलो अप देखिए 1/1/2022। हर केस रिकॉर्ड नहीं करते, हर फॉलो अप रिकॉर्ड नहीं करते, जो देखना चाहिए जो सिखाना चाहिए वही रिकॉर्ड करते। चलिए जाओ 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 जाओ, पैर फेंक रहा है, पैर अभी पूरा नीचे जा रहा है, जा रहा है, जा रहा है, आवाज जाओ आवाज जाओ, अब जी कैसे जाओ जाओ, इच्छा करो कुछ और को। इसे एंटीक प्लेइंग रूब्रिक है, एंटीक प्लेइंग कर रहा है, लगे कि लेंगे नहीं लेंगे वो बाद में बात है, तो वो थोड़ा कर रहा है नाटक कर रहा है थोड़ा, चल चलता है बच्चा ये सब करता है, लेकिन पैर तहन दोरो दोरो दोरी फोरो दोरी सब कुछ है, हां सब कुछ आए आए प्लीज सिले तहन कुछ दूर कुछ देखो पहले दिन पूछ रहा था बाहर जाऊं, पहले दिन पूछ रहा था ये करूं वो करूं, पूछ नहीं रहा है, अंदर घुस गया बैठ गया, यही बच्चा होना चाहिए, बच्चा ऐसा ही होता है। नॉर्मल हटो एक बार, हेटे जाओ हेटे जाओ हेटे हेटे जाओ, मजा आया केस देख के, मजा आया आप लोगों को बोलिए मजा इससे केस देखे, मेडिसिन लेकिन चेंज नहीं किया, 2-3 महीना फर्स्ट थर्ड फॉलो अप तक, फोर्थ फॉलो अप तक कोई चेंज नहीं, रिमार्केबल, बट मेडिसिन वही था, मजा आया कि नहीं आया बोलिए, नहीं तो चेंज हो चुका आपको चेंज दिख रहा है पेशेंट के अंदर, चेंज आ रहा है जिसके ऊपर आप प्रेस्क्रिप्शन किया हुआ है, लेकिन पूरा नहीं आ रहा है, थोड़ा आ रहा है थोड़ा जा रहा है, थोड़ा आ रहा है थोड़ा जा रहा है, मतलब बैटरी सेल को थोड़ा लगाने के लाइट जलाना पड़ा है, तो उसको रिपीट करना पड़ेगा, ज्यादा सोचिए मत, जस्ट रिपीट द डोज और कुछ नहीं करना पड़ेगा, जस्ट रिपीट द डोज, प्रिस्क्रिप्शन करने के बाद चेंज नहीं आ रहा है लेकिन कॉन्फिडेंट है मेरा रेमेडी ठीक है, तब हायर पोटेंसी में जाना पड़ेगा, लेकिन मेरे पेशेंट के अंदर क्या था, चेंज मेंटल लेवल पे आ रहा है, पैथोलॉजिकली कोई चेंज नहीं आ रहा है, लेकिन जो भी आ रहा है पूरा नहीं आ रहा है, थोड़ा थोड़ा आ रहा है थोड़ा थोड़ा जा रहा है, तो उसमें रिपीट करो, एक बार रिपीट किया था उसके बाद फाइनल फॉलो अप। चलो दूसरा केस देखते हैं, उसके बाद एनालिसिस, दोनों केस के साथ एनालिसिस करेंगे एक साथ आज। मजा आया कि नहीं आया, मजा आसे बांगाली रा बोलून, हमें हिंदी तो बोले अच्छी, मजा आसलो केस टा देखे आनंद पेलेन कि ना, आगे एटुकु बोलेन आनंद पावर ব্যাপার আছে, তো অনেক অবশ্যই গুড করে মেডিসিন চেঞ্জ করা দরকার, মেডিসিন চেঞ্জ করা দরকার নেই যদি আপনার কনফিডেন্স থাকে, চলো দেখতে শুনবে কা নেই, पहले वाला केस जो आप ऑब्जर्वेशन किया था इसको ही ऑब्जर्वेशन में ही हुआ है, मेरा बच्चा का केस ऑब्जर्वेशन में ही चला जाता है, 2-30 सेकंड मैक्सिमम लगता है रेमेडी डीडी करने के लिए, पहले के साथ देखिए एक है कि अलग है कि तीसरा कुछ है, देखिए रिकॉर्डिंग करना थोड़ा देरी हो गया था चालू करने के लिए, बाद में रिकॉर्डिंग किया तो मैंने पूछा बच्चे का प्रॉब्लम क्या, तो पॉलिप है, नेजल पॉलिप है, वो दिखाने के लिए आ रहा है, देखिए बच्चों को आग देखी, हुई आगे नाक,
কতদিন হলো এটা? সিএনটি দেখিয়েছিলেন? নাককান গলা দেখিয়েছিলেন? না, নাককান গলা তো গিয়েছিলাম বন্ধ। বসে নাককান গলা দেখাননি তাই তো? না, ওরা তো এখন ভয়ের রোগী দেখছে না। বসুন, দেখা যাক কি করা যায়। ডাক্তার গলা দেখিয়ে নিলে হয়তো বের করে দিতে পারতো। ঠিক আছে, বল। पहला वाला बच्चा कैसा था, दूसरा वाला बच्चा कैसा है, सेम है कि अलग है, आपको ऑब्जर्व करके हम पूछेंगे बाद में, आपको बताना पड़ेगा। देखिए, सिर्फ देखते रहिए, कुछ नहीं है भाषण में, कुछ नहीं है बता रहा है, कुछ नहीं है, मुझे पता है क्या बताएंगे, क्योंकि मैंने पकड़ उसका ओरा पकड़ लिया है। ओरा पकड़ना आना चाहिए मेडिसिन का, एक नहीं तो मल्टीपल मेडिसिन का ओरा आना चाहिए, इस टाइप का मेडिसिन का तरफ जा रहा है। असुविधा नहीं, ओषुद देव कमे जाए। গন্ধ নিকল রা দুর্গন্ধ আ রা দেখি চেষ্টা করবো অবশ্য, কথা আমি কাউকে দিই না, আমি ওষুধ দেবো, ওষুধ খাবে, ভালো হয়ে গেলে ভালো হয়ে যাবে, কোনো সমস্যা নেই। চিন্তার কোনো কারণ নেই, ভয়েরও কোনো কারণ নেই, ভয়ের কোনো কারণ নেই। मैं रिपीट नहीं कर रहा हूँ हिंदी में, क्योंकि सुनने का जरूरत नहीं है, देखने का चीज है। देखिए, নোংরা জমছে না, নোংরাটা তো ভিতর থেকে যেটা যায় বাইরে থেকে, তো ওই জায়গাটা জমছে, ওই জন্য নোংরা। তো আরে, ও ছাকুনি খায় না, চুল চাপ হয়ে যায়, ওকে নাক দিয়ে মুখে ফোমিং করে দেয়। কি বল, নাক দিয়ে মুখে ফোমিং করে দেয়। হ্যাঁ, বাড়িতে কি করে সারাদিন? সারাদিন বাবা সেরকম সেরকম খেলাধুলা করে। মেরে কো কেসা কিয়া দেখিয়ে, ফোন দিলে তো আর কোনো ব্যাপারই না, সারাক্ষণ ফোন নিয়ে দেখবে। দেখিয়ে দেখা গেছে না, আর একবার দেখবেন, দিস ইজ দ্য ক্রাক্স। এই রেমেডি এসাই করেগা ক্লিনিক মে আগে, আরেকবার দেখতে চান? বুঝতে পারি নাই স্যার, জায়গাটা বুঝতে পারি নাই। দেখিয়ে পেশেন্ট কেসে কি আ বাচ্চা সাবজেক্ট নে মেরে সাথ কেসে ব্যবহার কিয়া, দেখিয়ে ফির সে দেখিয়ে, ধ্যান সে দেখিয়ে, জিতনে বার বলেঙ্গে উতনে বার দিখায়েঙ্গে, লেকিন দেখ লিজিয়ে, সিখ লিজিয়ে, হর দুসরা দিন মিলেগা এসা বাচ্চা, আর আগে মিলেগা তো রেমেডি দিজিয়েগা, লেকিন প্রপার পড়াই করনে কে বাদ। মানে দিখা দিয়া করকে সমঝ মে আয়া, ছোটা ছোটা চিজ আপকো অবজার্ভ করনা পড়েগা, এক সেকেন্ড কা ভি নেই হ্যায়। দেখা গেছে কি না, আবার দেখাবো। হ্যালো স্যার, পেশেন্ট কি আপনার? আবার আবার আগেই করলো স্যার। কি করলো না করলো কিছু না, যেটা দেখতে পাইয়েছি সেটা দেখতে হবে, ক্যা কর রা হ্যায় কুয়া কর রা বাত কে বাত হ্যায়, লেকিন জো কর রা হ্যায় উসকো আপকো আঁখ উসকে নজর সে হটনা নাহি চাহিয়ে। জো কর রা হ্যায় দেখিয়ে ফির সে, ক্যা কর রা হ্যায় মেরে সাথ, খেলতে খেলতে ক্যা কর রা হ্যায়, খেলা ধুলা করে, খেলা ধুলা করে। হ্যাঁ, তারপর ফোন নিয়ে, ফোন দিলে তো আর কোনো ব্যাপারই না, সারা ফোন নিয়ে দেখবে। হ্যাঁ, আর নাই মেরে কো এসা কিয়া, ফির দেখিয়ে, ফির দেখিয়ে, চলিয়ে ফির দেখিয়ে, কোই বাত নেই। আচ্ছা, অবজার্ভার হোনা চাহিয়ে, রুব্রিক মে মত চাহিয়ে, রুব্রিক নেই মিলেগা, রুব্রিক হ্যাঁ নেই ইসকা কুছ, ফিল কা প্রেসক্রিপশন হ্যায়। জো লোক রুব্রিক সোচনে মে লাগা গয়া, এসা কন করতা হ্যায়, মকিং কর রা হ্যায়, জেস্টিং কর রা হ্যায়, সার্কাস্টিক কর রা হ্যায়, রুব্রিক হ্যায় ইচ নেই, জো হ্যায় ফিল মে প্রেসক্রিপশন হুয়া হ্যায়, ক্যুঁকি ইয়ে মেডিসিন এসা হি হ্যায়। চলো দেখতে, ফির সে দেখতে, চলো ফির সে দেখতে, লেগে না লেগে। হ্যাঁ, ফোন দিলে তো আর কোনো ব্যাপারই না, সারা ফোন নিয়ে দেখবে। হ্যাঁ,
समझ में आया, समझ में आया। जो लोग इस क्लास में अभी उपस्थित है सबको समझ में आया, देखने को मिला क्या क्या बच्चे ने। हेलो एम आई ऑडिबल? हेलो मुखटा दिए একটু ইয়ার মতন করলো, আমাকে বললো ওটা সবাই দেখেছে। শ্যামা স্যার, হাই শ্যামা স্যার। যাই হোক, হায় স্যার তো কি হোক পরে হবে, টোটাল মেলাতে হবে, শুধু ওইটুকু নিলে হবে না, টোটালটার সঙ্গে মেলাতে হবে। চলো নেক্সট, আর কই দেখা, হিন্দি ভাষি বলিয়ে সমঝ মে আ রহা হ্যায় কি নেই আ রহা হ্যায়। कैसा घर में, मैं जैसा सोचता वैसा ही निकला, चीज तोड़ देता है, ये भी तोड़ के फेंक देता है एकदम, कोई भी चीज अच्छा नहीं रखता है, जो भी खरीद के तो तोड़ देता है। पहले वाला का हिस्ट्री इसका हिस्ट्री सेम है, देखो चलो রেগে ফেলে দেয় না, এমনি ফেলে দেয়। রেগে ফেলে দেবে, রাগে তো ফেলে দেবে। রাগ হয় কেন? হ্যাঁ রাগে কেন? রাগে ফেলে ওকে দিদা पहला वाला बच्चा में भी ऐसा ही था, जो चाहिए उसे चाहिए, नहीं तो रोना चालू कर देगा, गुस्सा आ जाएगा, इसको भी वही सिम्टम है। चलो ये तो बोला बाहर गया वो तो का बाहर लिए जाते ही हवे सुना जो बारण करा है हां ता सुनबे ना खेल रहा है बैठ के भी। वो मम्मी को देखिए, उसको भी देखिए, मम्मी को देखिए कैसे पकड़ के रखा हुआ है उसको। मम्मी बता रही है रात 12 बजे उसका जीद आज चालू हो गया, मुझे बाहर जाना है, तो वो रिपीट कर रहा है बाहर जाना है। বারণ করলে কোন জিনিস করতে, ধরুন কোন জিনিস করতে বারণ করছেন, কি করবে? সেটাই করবে, মানে বেশি করে করবে। अभी खरीद दिया, देखो तोड़ दिया, अभी खरीद के दिया, पापा बोल रहे अभी खरीद के दिया, देखो क्या हाल कर दिया उसको। मेरा केस हो गया। चलो फॉलो अप देखते हैं। फॉलो अप में पेशेंट नहीं आया, बहुत दिनों तक पेशेंट नहीं आया, ठीक है। 3 महीने बाद उसका पापा उस खुद का ट्रीटमेंट कराने के लिए आया, तब मैंने पूछा आपका बेटा कैसा है, तो बता रहा है देखिए। हाय नाके जमे गोर जमे छिलो ओटा की होइछे, केटे गेछे? हां केटे गेछे, पुरो पुरे गेछे, इतना बड़ा निकल गया वो, बता रहा है इतना बड़ा नाक के अंदर था पूरा टूट के निकल। केस ऐसा होता है हम लोग फॉलो अप नहीं दिखा पाते हैं, क्योंकि उसका फॉलो अप आता ही नहीं है, तो जो लोग का फॉलो अप नहीं है वो हम लोग दिखाते नहीं है। तो बाय चांस ये आ गए थे खुद के ट्रीटमेंट के लिए, तब मैंने रिकॉर्ड कर लिया था कि क्या हुआ था आपके बेटे के साथ। बोलिए सब लोग, बोलो सबाई, दुटो केस एक थकले कैन एक, दुटो केस आलादा थकले कैन आलादा। हेलो শোনা যায়, এম আই অডিবল? আমি প্রশ্ন করেছি আলাদা, প্রথম কেসটা স্পঞ্জিয়া মনে হচ্ছিল, দুটো কেস এক না দুটো কেস আলাদা? দুটো কেস একই একই কেন একই স্যার, এক এক করে ইমরান হোসেন স্যার আর চান্স দেবো না, একবারই বলবেন, পরে আর বলতে পারবেন না, এখনই বলেন কেন? হ্যাঁ ওয়াই
যে জিনিস চায় সেটা খেলে তারপর আবার ভেঙে ফেলে, ভেঙে ফেলে এটা নিয়ে খেলতে থাকে, দুজনে একই অবস্থা। আচ্ছা আপনি ওটাই দেখলেন, বাকিগুলো আর কিছু দেখলেন না? ও এক ही चीज में बता रहा है कि जो करता है छोड़ देता है, तो दूसरों दोनों में सिमिलर है, तो ऐसे मेडिसिन तो बहुत है। और कुछ আর কিছু বলেন ইমরান বাবু? বলে আর কিছু আর ইয়া করতে পারতেছি না। আচ্ছা ওজন सेम মেডিসিন, ডিস্ট্রাকটিভনেস অনেক মেডিসিন আছে। চলো মাগারাম বাবু বলেন কি বলছিলেন, দুটো এক না দুটো আলাদা? দুটো স্যার এটা একই বুঝাচ্ছে, দুটো একই কেন বুঝাচ্ছে? একই স্যার একই বুঝাচ্ছে যে এই বাচ্চাটা চোখে চোখে দেখতে আপনার দিকে তাকিয়েছিল স্যার, সাসপিসিয়াস। রুব্রিক জরুরত নেই, ফিল কা পেশেন্ট নেই, আপনি বলুন শুধু দুটো পেশেন্ট এক কেন, কেন মনে হলো দুটো এক? এক অবজারভেশনে কি পেলেন? কারণ অবজারভেশনের প্রেসক্রিপশন, দিস ইজ অবজারভেটরি প্রেসক্রিপশন, হোয়াই টু পেশেন্ট আর সেম? আরে সিমটম তো একই বলেগা, হার বাচ্চা কা মাম্মি পাপা একই বলেগা, টোর ফোর দেতা ইয়ে করতা ইয়ে, লেকিন এক কিউ হয়? আগর অলগ হ্যাঁ তো অলগ কিউ হয়? হিন্দি মে কোই নেই তো হিন্দি বললা বো বন্ধ কর দেঙ্গে, আগর হিন্দি মে কোই রিপ্লাই নেই আয়া তো হাম হিন্দি বললা ছোড় দেঙ্গে, হাম বাংলা মে চালু কর দেঙ্গে। অভি বহুত মেহনত সে হিন্দি নিকল রহা হ্যায় মেরে অন্দর সে, বোলিয়ে। হ্যালো হ্যালো স্যার, আমি একটা কিছু বলি। হ্যাঁ বলো স্যার। এখানে আমি দুইটা জিনিস অবজার্ভ করতে পারছি, মানে দুইটা কেসের মধ্যে আছে। যেমন প্রথম কেসটা বাচ্চাটা কে যখন আপনি কোনো কিছু দিতে চাইলেন তখন সে নিতে চাইল না, বা জিজ্ঞাসা করলো যে কেন, মানে কি দিতেছো। আর এইখানে এই দ্বিতীয় কেসটায় বাচ্চাটা আপনার এই নাকটা বুচা করে, মানে একটু চোখটা রি করে, মানে দেখালো যে এই তোমাকে কিন্তু আমি পছন্দ করি না, বা এরকম টাইপের একটা ফিল দিতে চাইলো, এই তুমি আমার কাছে আসতে যাও না, এরকম কিছু একটা। তো এই দুইটা জায়গায় আমার একটু খটকা লাগছে, দুইটার মধ্যে কোনো একটা কেমিস্ট্রি আছে আর কি। এবার কথা হচ্ছে ডিডি কেন কেছে, ডিডি এরকমই দেখতে হয়, এইভাবে দুটো কেস দেখতে হয়, এই জন্য এই ক্লাসের দরকার, এই কারণেই পড়ে। দুটো কেস দু রকম ভাবে হোক একরকম হোক, দেখলে পিকচার ক্লিয়ার হয়ে যায়। হ্যাঁ অসিত দা, তো স্পয়েল চাইল্ড হ্যাঁ, মানে আদর কে বিগড়ে গেছে হ্যাঁ, আর বাবা মা যাচ্ছে আর ভালো করে জানে বাবা মা থেকে জিনিস কেউ বাদ, আর এও জানে ডাক্তারকে কিভাবে সোজা করতে হবে। কোনটার ক্ষেত্রে, না একটার ক্ষেত্রে? দুটোর ক্ষেত্রে। আচ্ছা দুটোরই মনে হবে। আচ্ছা আচ্ছা এই যে ভাবনা চিন্তা চলছে দেখতে, স্পয়লার হিস্ট্রি কিছু আদর খেয়ে গিয়ে বিগড়ে গেছে, পর শাসন তো করে স্যার, বললো তো মারি তো কিসে পেলাম না, বেশি বদমাশি বলে হ্যাঁ লাভ হয় না, সেটা আলাদা ব্যাপার। স্পয়েল মানে ও বুঝে গেছে ট্রিক, চলে জেনে গেছে যে কোনটা কি করলে কোথায় গেলে আদর পাবো আর আমাকে কিভাবে চালাতে হবে, সিম্পল একদম। আমি ডিডি করে দেবো স্পয়েল চিলড্রেন। স্যার আমি বলবো একটা কথা। হ্যাঁ বলেন। হ্যাঁ বলেন। বলছি স্যার দুটো বাচ্চারই ক্ষেত্রে একটা জিনিস দেখলাম, প্রথম বাচ্চাটা ও কিন্তু প্রথমে কোলে এসে শান্ত হয়ে বসেছি, একটুক্ষণ বসার পরে নিচে যখন হাঁটছিল তখন কমিউনিকেটিভ করেননি আপনার সাথে, কিন্তু সেকেন্ড বারে যখন এলো ও কোল থেকে ধীরে ধীরে নিচে নেমে গেল, ঠিক আছে, এই একটা অবজারভেশন। আর সেকেন্ড বাচ্চারও সেম, ও নিচে নামেনি বাট নিচের দিকে কিন্তু একটা মাথা নিচু করছে আর একটা প্লেয়িং মুডে আছে, আর আপনাকে একটা সন্দেহের চোখ, মানে ঠিক একটা চোখ উঁচু করে দেখছে, ঠিক আছে, বাট নিজের কাজে মশগুল আছে। এটা খুব সাতির, মানে বাচ্চা খুব তীক্ষ্ণ প্রকৃতির আছে এক মুহূর্তে। আমার এইটা দুটো জায়গায় এক হয়েছে, একই ডেসক্রিপশন দেখছি দুটোতে, দুটোতে একই ডেসক্রিপশন, দুটো এক হয় কি করে? আমি এবার আমি ক্লিয়ার করে দিছি, দুটো এক না দুটো আলাদা। আমি হিন্দি, হাম হিন্দি মানে এই বলেন, হিন্দি মানে আপনি কোই স্পিকার হ্যায় তো বলিয়ে অ্যানালাইসিস দিজিয়ে, নেই তো হাম হিন্দি মানে বদলে মে চলেগা কেস। হ্যালো হ্যালো হ্যাঁ হ্যালো স্যার, হাম হিন্দি মে বল রহে হ্যায়, বলিয়ে ম্যাম। सर ये फर्स्ट केस है ना जो चाइल्ड का है, हाँ
वो उसमें पहले तो वो सीट वो एक जगह बैठा ही नहीं है, वो सीट एवर्जन वाला थोड़ा ऐसा लगा। और सेकंड ऐसा लगा कि आपने जो ट्रॉफी जो चॉकलेट देने का किया तो वो पहले सस्ती से वो ऐसे नहीं ले लिया, हर एक बच्चा ले लेता है तुरंत चॉकलेट दो तो तुरंत ले लेता है, किसी बच्चे ने लिया नहीं है फर्स्ट बच्चे। ये है दो अलग है ना, एक है मुझे थोड़ा डिफरेंस लगा। पर ये सेकंड बच्चा आगे आके क्या कर रहा है ये मुझे आप सिर्फ बताओ, मुझे वो मुझे मैंने देखा नहीं देखा पर मुझे थोड़ा नेटवर्क की वजह से थोड़ा क्लियरिटी नहीं आई, तो ये आगे आके क्या कर रहा है, आगे गोदी में बैठा हुआ है बच्चा खेल रहा है गोदी में, दूसरा वाला बच्चा जो है वो गोदी में खेल रहा है और मुझे आग दिखा रहा है। ओके आपको डरा रहा है मीन्स मतलब वो भी खेल नहीं कर रहा है, ऐसा कर रहा है एक बार किया ऐसा करके फिर खेलना चालू कर दिया, मैं दिखा रहा हूँ कैसा किया था। यही तो यानी दोनों बच्चे प्लेफुल में तो है, दोनों बच्चे प्लेफुल में तो है, दोनों डिस्ट्रक्टिव है, दोनों ओडेसियस है, डिस्ट्रक्टिव दोनों है। वो जो बंगाली में मम्मी पापा बताया था जो चीज रख करता है तोड़ देता है, दोनों डिस्ट्रक्टिव है मान लिया दोनों है, दोनों में और कहां पता लग रहा है, इसको पकड़ने के लिए दो केस दिखाया है, फिर दिखाएंगे पढ़ाने के बाद दोनों का और समझिए। हम लोग जो प्रिस्क्रिप्शन था फील्ड में प्रिस्क्रिप्शन करते हैं तो दोनों अलग लगा ना मैम, लॉक कर दे इसको, दोनों अलग केस है, दोनों अलग केस है। अभी मैंने कोई रूब्रिक से प्रिस्क्रिप्शन नहीं कहा कि मुझे ये मेडिसिन पता है, ये मेडिसिन बच्चों का कैसा होता है और हर बच्चे में दिखेगा ये जरूरत नहीं है, लेकिन मैक्सिमम पैसा ऐसा ही होता है। फास्ट बच्चा लैकेसिस बोथ आर डिफरेंट, ओके ओके बेलोडोनस सेकंड फास्ट हायोस, चलो चलो सही लग रहा है, बांगालीरा पीछे जाचन देखें कत भालो लागजे जे सबाई ये करछे पार्टिसिपेट करछे। तो पहला जो बच्चा था प्रथम जो बच्चाटा था पहला बच्चा गोदी में आया पहले बैठ के बैठे बैठे रहा पहले প্রথমের বাচ্চাটা এইভাবে বসেছিল কোলে, অবজার্ভ কিয়া সিচুয়েশন কো দেখা, নয়া জায়গা হ্যায় নয়া ডাক্তার কে পাস গয়া হ্যায়, অভি জ্যাদা বাত নেই কর সকতে, জ্যাদা খেল নেই সকতে, জ্যাদা কুদ নেই সকতে, পহলে কনফিডেন্স মে লেনা পড়েগা বাত, সবকো সমঝনা পড়েগা, সিচুয়েশন কো সমঝনে কে বাদ মে চালু করুঙ্গা। দিস ইজ দ্য অরা অফ দিস চাইল্ড রেমেডি, बाकी सब मिल जाएगा। डिस्ट्रक्टिव है, बहुत कूद फात करता है, खेलता है, प्लेफुल प्लेइंग चिल्ड्रेन, जो रूबरी है सब दोनों रेमेडी में सेम है, लेकिन डिफरेंस यहां पर आता है पहला वाला जो पेशेंट होता है कभी भी क्लिनिक के अंदर आने के पहले पहले ही वो ऐसा नहीं करता है, पहले सिचुएशन को समझता है, थोड़ा घुल मिल जाता है, उसके बाद ही बच्चा अपना रूप दिखाता है। यस दिस इज आप लोग एल छोड़ देते हैं, डीडी ऐसा होता है, बच्चा खेल रहा है, बच्चा कूद रहा है, बच्चा डिस्ट्रक्ट कर रहा है, घर पे सब कुछ कर रहा है, आईपीआर सब बता रहा है, ऐसा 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 है, तब लोग दिमाग घूम जाता है, इसको मेडो देंगे, मार्क्सोल देंगे, ट्यूबरकुलिनम देंगे, टेरेंटुला देंगे, क्या देंगे, अरे आपके सामने बच्चा बैठा हुआ है उसको देखिए ना, हम लोग हिस्ट्री में चले जाते हैं, पहले जो कर रहा है। तो अश्विनी मैम और जो भी लैकेसिस बोला थैंक यू, आप लोगों का ऑब्जर्वेशन पावर देख के मुझे बहुत अच्छा लगा कि पहला बच्चा बैठा था, फिर दूसरी केस में ऐसे करके नीचे गया, टिमिडिटी पहले मतलब थोड़ा गया है, ज्यादा गेन नहीं गया है, जाने के बाद जब कंफर्ट हो गया, अब लगाइए लैकेसिस को हार्ड कोर इंफीरियर, जब पापा के पास चला गया फिर दौड़ने लगा, तो टिमिडिटी पूरा गया नहीं, इसीलिए मैं भी रुक गया, रेमेडी चल रहा है ठीक है लेकिन पूरा नहीं गया है, चलो रहने दो। टिमिडिटी पब्लिक अबाउट अपीयरिंग में लैकेसिस है, जो भी कूदेगा खेलेगा तोड़ेगा सब कुछ घर पे करेगा, लेकिन बाहर आकर उसको टाइम लगेगा, जब तक वो घुल मिल नहीं जाता है। समझ में आया कि नहीं आया, सबाई बुझते पेरेछेन, लैके शिशिर बच्चा ओई रकम हय, खेलाधूला करबे भांगबे करबे, अपनार ऑब्जर्वेशन स्किल आपनाके लैके शिश आलादा करबे, सिटिंग एवर्सन रे थाके, बट ये तो लिखा नहीं है वॉकिंग डिजायर फॉर वॉकिंग कॉन्स्टेंटली, ऐसा तो रूब्रिक नहीं है,
कभी पूछा है मेंटर से, सर सिटी गवर्नमेंट तो आप केस दिखा दिया है, लेकिन तो उसका ऑपोजिट तो रूब्रिक होना चाहिए, वॉकिंग कॉन्स्टेंटली। सिटिंग अवर्सन का मतलब ये होता है उसका टिमिडिटी चल रहा है, लेकिन मन वो चल रहा है, चाहता है कि मैं खेलूं कूदूं। अगर हार्ट फॉर इंपीरियर कान फॉर सुपीरियर उसके अंदर आ गया, डॉक्टर उतना करेक्ट नहीं है, उतना ही नहीं है, तो उसका टिमिडिटी वही खत्म हो जाएगा, उसके बाद वो रनिंग चालू कर देगा। इसीलिए सिटिंग अवर्सन में रहता है, क्यों रहता है, इसीलिए आज का क्लास का इंपॉर्टेंट है, क्यों है सिटिंग अवर्सन में, तो उसका ऑपोजिट तो होना चाहिए वॉकिंग कॉन्स्टेंटली, डिजायर फॉर वॉकिंग एमोलेशन कुछ तो होना चाहिए, वॉन्डरिंग वॉन्डरिंग उसका एकदम अपोजिट होना चाहिए। तो सीटिंग अवर्सन का मतलब लिटरली मीनिंग होता है डॉक्टर के आने का, वो खुद को बैठा है वहां पर, डॉक्टर खाना है आसार पर बैठ के दिमाग में पहला चलता है डॉक्टर कैसा है, गुस्सेदार है ना मेरे जैसा है, अगर मेरे जैसा है तो कोई दिक्कत नहीं, अगर गुस्सेदार है तो वही बैठा रहेगा, तो आप सीटिंग अवर्सन लेने नहीं पाएंगे। सीटिंग अवर्सन को मेंटली पकड़ना है, ऑब्जर्वेशन में पकड़ना है, मेंटली ऑब्जर्वेशन, फिजिकल नहीं तो हर बच्चा सीटिंग अवर्सन लगेगा। तो पहला बच्चा वैसा ही था, उसका दिल कर रहा है यहाँ के खेलू कूदू दौड़ू, लेकिन टिमिडिटी के कारण पहला दिन तो नहीं किया, जब बोला मम्मी ने तब दिखा दिया, लेकिन दूसरा दिन टिमिडिटी था मेडिसिन के बाद, लेकिन कम हो गया। पहला कुछ देर बैठा, उसको समझ में आ गया कि डॉक्टर हार्मफुल नहीं है, स्नेक क्या होता है वो समझ जाता है, जो वो हार्मफुल है कि नहीं है उसको ही वो काटता है, तो वो समझ में आ गया डॉक्टर हार्मफुल नहीं है, वो कुछ नहीं बोलेगा, तो फिर थोड़ा नीचे खिसके नीचे चला गया, अपना काम चालू कर दिया। और कौन बच्चा ऐसा कुरियस होता है, क्या चीज दे रहे हो आप, लैकेसिस होता है। फॉस्फोरस भी अगर कोई चीज देता है तो ले लेगा, लेने के बाद पूछेगा, ये भी लिख लीजिए, फॉस्फोरस कोई चीज देगा लेगा, लेने के बाद पूछेगा क्या चीज दिया अंकल, लैकेसिस लेने से पहले पूछेगा, उसका डसने का डर रहता है, दिस इज ऑरा। फॉस्फोरस नेवर पोरे जिज्ञेस करबे क्या दिया, खुलते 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 जिज्ञेस करबे की दिले ना वाके, और लैकेसिस लेने से पहले पूछेगा क्या दिया है, इसीलिए मैंने बोला देखिए क्या पूछ रहा है बच्चा ने। तो ये सब कहां से आ रहा है, दिमाग से नहीं आ रहा है मेरा, किताब में है, अपना फीलिंग समझो, किताब पढ़ो, आपको खुद समझ में आ जाएगा। तो इसलिए रूब्रिक में अगर मैं उलझा ही नहीं, रूब्रिक में पहला केस में मैं ऑब्जर्वेशन ही किया, जो पहला दिन का जो ऑब्जर्वेशन था, चुपचाप बैठा हुआ है, लेकिन उसका आईपीआर उसका बैठने का तरीका मिल नहीं रहा है। लैकेसिस जो प्रेस्क्रिप्शन है, भारी लोग बोल पे खूब चंचल, किंतु आप नहीं देखते चेम्बर ऐसे अपना चोकर चोक रखे चोक नामिए दीचे किंतु चुपचाप बसे आकेसिस कथा अवश्य भावते हैं। घर में इतना बदमाशी करता है, घर में इतना किचर करता है, लेकिन आप देखोगे आपके यहाँ पर बैठा हुआ है, लोग चाहता है आप उसको परमिशन दे दो भाई आप खेल कूद करो, अगर परमिशन मिलेगा तो वो करेगा, नहीं मिलेगा तो उसका टिमिडिटी वहीं पर बैठा रहेगा। पब्लिक अबाउट अपीयरिंग इन, अपने आप को वो अपीयर नहीं कर पाता है दूसरों के सामने, जब तक उसको ओपोनेंट पता नहीं चलता है कैसा है। एम आई क्लियर? यस सर, सराउंड में वो बात कर रहा है, वो देखता है कि सराउंड में कैसा है अपना एनवायरनमेंट, फिर बाद में वो अपना दिखता है। हाँ, हम फिर दिखा रहे हैं, फिर केस दिखा रहे हैं आपको, चलिए देखिए फिर टेबिट अभी लैकेसिस पकड़ में आ जाएगा, सबको देखिए देखना चाहिए, होने के बाद भी केस को फिर रिवाइंड करना चाहिए, पहला वाला केस देखो, देखो लैकेसिस देखे नहीं सब कुछ वो ऑब्जर्व कर रहा है, क्या बैठा है टेबल के अंदर, क्या है आसपास, कौन है डॉक्टर, कौन है, सब कुछ इंजेक्शन देवर पर एक किछु दिन पर देखा गया ওখান থেকে বললো নার্ভের প্রবলেম যার কারণে ওরা একটা মানে ফিজিওথেরাপি দেখিয়ে দিয়ে क्यूरियोसिटी हर जगह पर है, वो भी दवा के देख रहा है, क्यूरियस भी है बच्चा, वो भी दवा के देख रहा है क्या नहीं है, वो टेबल में क्या है क्या रखा है किससे बना है, ये भी ऑब्जर्व करना पड़ेगा, लेकिन बैठा बैठा ही कर रहा है क्योंकि टीवी डाटा बच्चा আর দে রায় হামলো গলতি কি করতে টাচি গিম্পল টু টাচ এভরিথিং আরে থোড়া ভাই ধীরজ রাখো থোড়া অবজার্ভ করো বাচ্চো কো ক্যা কর রায় কিউ হাত দে রায়
उसका आंखें बता दे रहा है, उसका वो इंपल्स है या उसका क्यूरियोसिटी है। तो इसका आंखें मेरे को पता चल रहा है क्यूरियोसिटी है, वो जो चीज में हाथ दे रहा है, तो उसी से अलग होते जाता है, डीडी होते जाता है रेकॉर्डिंग। अगर क्लिप बोर्ड पर रूब्रिक लेने लग गया तो बहुत रिमेडी आ जाएगा, मेरा किस किस पेस खत्म हो जाएगा, मैं ऑब्जर्व करता हूँ बच्चों को। यही सीटिंग एवर्सन है, उसका दिमाग चाह रहा है, सब कुछ कर रहा है, यहाँ पर जो भी है तोच नाच कर दे, डिस्ट्रक कर दे, लेकिन टिमिट के कारण वो नहीं कर पा रहा है। उसका कन्फर्म पेशेंट के मम्मी पापा के साथ बात करने के बाद मुझे आ गया। एक दिन देख लाम एक तो पाफेल छिल तब किसी दिन पर आने आ तब रे एक मस पर ओके यार गाने बात तो है ना कौन दिक्कत मेरे लाभ नहीं तो क्या किसी दिन फॉस्फोरस के साथ डीडी कैसे करेंगे सीख लीजिए, देख लीजिए, सीख लीजिए फॉस्फोरस के साथ डीडी। बच्चे को नाम पूछना होगा पास बुलाकर, बेटा एक तो पे गेछे बुझे गेछे बुझे गेछे की नाम तुम्हार फॉस्फोरस होता तो ऐसा जवाब देता, मेरा नाम एमडी आसिक अली है, मेरा नाम एमडी आसिक अली है, फॉस्फोरस कट गया नहीं है फॉस्फोरस, अब 1000 रूब्रिक दे दो यहाँ पर, मैं फॉस्फोरस नहीं हो सकता, ये ऑरा नहीं मैच कर रहा है फॉस्फोरस का, फॉस्फोरस नहीं है ये, जितना भी वो पेशेंट के पापा भी आकर बता दे ये फॉस्फोरस ही है सर दीजिए इसको, लेकिन मेरे को सेटिस्फेक्शन नहीं आएगा, फॉस्फोरस बताएगा मेरा नाम है ये, कम्युनिकेटिव हो रहा है धीरे धीरे हो रहा है, जो कम्युनिकेटिव होता है क्लिनिक में होता है धीरे धीरे बिल्डअप लेता है, क्यूरियोसिटी जब खत्म होता है तब लेता है, ये आपको पकड़ना आना चाहिए, तब आपको सोचना चाहिए लैकेसिस हो सकता है, इसीलिए लैकेसिस का बच्चा का केस देखा है। वो रूब्रिक सीटिंग एवर्सन टू है डिल्यूशन चार में एक किताबी बात है, किताब में रखने से अच्छा होता है, उसको पढ़ने से अच्छा लगता है और क्लिनिक में अप्लाई करने से अच्छा लगता है, तो आपको पढ़ना खुद है, आपको समझना है खूब खुद को और उसके बाद अप्लाई करना है। चलो द्वितीय केस के बोलबे, द्वितीय दूसरा वाला केस में मैं बता देता हूं, पहले दूसरा वाला जो केस द्वितीय जो केस टा छिलो द्वितीय केस कोई मिली नहीं है, वो कोले बसे आछे, किंतु प्रथम बच्चाटा जेभावे कोले बसे आछे, पहला बच्चा जो जैसे सीटिंग में बैठा हुआ है लेकिन उसके आंखों में टिमिडिटी आ रहा है, दूसरा कोई केयर ही नहीं कर रहा है, सामने कौन है वो खुद ही खेल रहा है, दोनों बच्चा गोदी में बैठा हुआ है लेकिन दोनों का एक्शन अलग है, दोनों का एक्सेंट अलग है, दोनों का ऑरा अलग है, तब मतलब लैकेसिस ऐसा नहीं होगा, मतलब लैकेसिस कट गया, लैकेसिस नहीं होगा, उसका नाम पूछेगा वो पत्ता ही नहीं देगा, मतलब फॉस्फोरस कट गया, वो कम्युनिकेट करना ही नहीं चाहता है मेरे साथ, तो लैकेसिस फॉस्फोरस कट गया, तो मतलब दूसरा बच्चा क्या हो सकता है, मुझे ऐसा सोचना पड़ेगा, तब ऐसा सोचना पड़ेगा, ऐसा रेमेडी कौन कौन है जो अपने मन में अपने ध्यान से जो मन में आता है वही करता है, ऐसे ही पकड़ना पड़ता है रेमेडी को, बाकी तो रूब्रिक सारे एक है, सब रेमेडी में एक ही रूब्रिक आता है। कोई क्या बोल रहा है क्या देख रहा है उसे कोई ध्यान नहीं रहा है, हाँ ये फील है, यही फील है, फिर से देखिए केस समझ में आ जाएगा, फिर देखिए ऑब्जर्व कीजिए, दोनों अलग है, दोनों एक नहीं है, दोनों एक्शन एक लग रहा है लेकिन दोनों का आंखें अलग रेमेडी बता रहा है, और इसका आंखें बहुत ही इंपॉर्टेंट है, आज दोनों का रेमेडी का आज एनालिसिस करेंगे, पोस्टमार्टम करेंगे, देखिए ना। चलो ऐसा ऐसा क्या भाई क्या कर रहे हो, यही तो बच्चे का एक्सेंट है, अपने मन की मर्जी का मालिक, अपने मन में जो आएगा सो करेगा, अपने मन में जो चल रहा है वही कर रहा है, मार्शल नहीं है, भले ही बता दे रहा हूँ मार्शल नहीं है, खेल रहा है, फिर ये रूब्रिक में मत जाइए, प्ले विथ हर फिंगर तो बेराइट का मैं पूछे, रूब्रिक में मत अटको, बच्चा क्या कर रहा है सिर्फ देखो, मतलब लैकेसिस तो है ही नहीं, वो बोलता है ना लैकेसिस तो है ही नहीं, फास्फोरस तो है ही नहीं, फास्फोरस भी हिपोक्रेट होता है, अपने औदा को अपने नोबेल बिंग को शो करना चाहता है, वो हिपोक्रेसी करेगा अंदर आ गया, आपके आपके आंखों के साथ आई कॉन्टेक्ट करेगा, अपने को नोबेल बिंग शो करेगा, आप नाम पूछोगे अच्छे से बताएगा, मतलब लैकेसिस फास्फोरस ऐसा नहीं है, ऐसा होता ही नहीं,
চেষ্টা করবো অবশ্যই, কথা আমি কাউকে দিই না, আমি ওষুধ দেবো, ওষুধ খাবে, ভালো হয়ে গেলে ভালো হয়ে যাবে, কোনো সমস্যা নেই, চিন্তার কোনো কারণ নেই, দেখবে যে ভয়েরও কোনো কারণ নেই। ঘর পর ভিসা দিস ইজ প্লেফুল লে সকতে আপ আগে রুম রুম যাও তো मेडिसिन प्लेफुल में है कि नहीं ये पता नहीं, लेकिन देखिए वो कुछ तो कुछ कर रहा है, उसको पकड़ के कोई नहीं रख सकता, वो जहां मिलेगा जैसा मिलेगा वो अपने मन मर्जी से चलेगा। यदि बारण करा है बेलडोना ऐसा नहीं करेगा, ध्यान भी है मम्मी पापा क्या बात कर रहा है, बेलडोना कट गया, ऐसा काटना पड़ता है, डीडी करना पड़ता है, बेलडोना ध्यान नहीं देगा मम्मी पापा क्या बात कर रहा है डॉक्टर के साथ, दिमाग में भी तेज है इसका, ये बोल रहा है जो मम्मी बता रहा है बाहरे जाओ बाहरे जाओ, मतलब बाहर जाना है तो वो भी रिपीट कर रहा है बाहरे जाओ बाहर जाना है, तो मतलब बेलडोना खत्म, बेलोडोना का मम्मी भी आके यहाँ बोल जाए इसको बेलोडोना जी है, बेलोडोना ही है, मैं नहीं दूंगा ये बेलोडोना नहीं है, ऐसे पकड़ना है आप लोगों को, नफ्स पकड़ना है, दुखती नफ्स को पकड़ना है, जैसे आईपीआर बड़ों का पकड़ते हैं, बच्चों का ऑब्जर्वेशन है दुखती नफ्स, मतलब बेलोडोना नहीं है, ऐसा मेटिया मेडी का या कोई रूब्रिक ऐसा नहीं है कि इतना अटेंटिव होता है बेलोडोना का बच्चा, अटेंशन डिजायर में होता है, दूसरे का अटेंशन चाहता है लेकिन वो अटेंटिव नहीं होता है दूसरों के प्रति, यही तो क्राक्स है बेलोडोना का, मतलब बेलोडोना खत्म, बेलोडोना का जैसा दिखता हो, बेलोडोना का जैसा काम करता हो, लेकिन जहां पकड़ना है वहां पकड़ना है आपका, बेलोडोना खत्म हो गया, क्या रेमेडी है बोलिए, बोलो बांगालीरा हमारे बांगाली बाबूरा, बेलोडोना फॉस्फोरस लैकिसिस नॉय पूरे थकलो टीबरकुलिनम टेरेंटुला मार्क्सोल मेडोरिनम ओवर एक्टिव स्पॉन्जिया, हाँ ओवर एक्टिव जो बच्चा होता है, जो रेमेडी का एक लिस्ट बनाइए खुद का, जो चुलबुल बच्चा होता है कौन कौन सा रेमेडी का सिलेक्शन आता है, तो उसमें हम हमारा जो क्या हुआ है, मार्क्सोल आता है, मेडोलिनम आता है, टेरेंटुला आता है, ट्यूबरकुलिनम आता है, लैकिसिस तो डीडी कर दिया, बेलोडोना आता है, स्पॉन्जिया आता है, तो इसके अंदर लैकिसिस फॉस्फोरस कट गया, अभी बाकी रहा रेमेडी बेलोडोना भी कट गया, बाकी रह गया टेरेंटुला स्पॉन्जिया ट्यूबरकुलिनम, ज्यादा डेप्थ में जाने का जरूरत नहीं, जो सिंपल आ रहा है वो कर दीजिए। हाँ औसिद्धा, मैंने डीडी से किया निकला है रेमेडी, कोई रूब्रिक नहीं लिया, औसिद्धा अच्छा कानिंग लगनो, कानिंग ग्रेट एंड डिस्ट्रक्टिव मिस्चीवियस, मिस्चीवियस तो आछे ही, हां स्पॉन्जिया होले एतटा जेतो ना, स्पॉन्जिया होले मेरे बाबा मत तो सुन ना, नहीं जाता पार्ट में रहता, लेकिन ऐसा नहीं करता हो, डिस्ट्रक्टिवनेस में नहीं जाता, ग्रेट मार्क्सोल, मार्क्सोल लो बोका बट कंट्रोल अगर मार्क्सोल ले तो अटेंटिव हो तो ना बा मत की फोन से बेटा ठीक लगा वे तो मुंह से करे बेटा टेरेंटुला लग जे टेरेंटुला, ओके ओके दारुन, हां मैडम बोलिए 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 बोलिए, कर दिया टेरेंटुला नहीं मतलब डीडी कर दिया, आप बोलिए ट्यूबरकुलिनम क्यों, नम्रता मालविया बोलिए बोलिए बोलिए, व्हाई ट्यूबर व्हाई हैवस बोलिए, ग्रीमेसेस ऐसा नहीं होता, ग्रीमेस में आपको छिड़ान वो खुद दुख में रहता है, उसका मुंह देख के आपको समझ में आना चाहिए कि वो बंदा कोई दुख में चल रहा है, कोई पर्सिक्यूशन में चल रहा है, ये ग्रीमेस होता है, जैसे कि मेरा मुंह ऐसा हुआ है, आपका बात मुझे पसंद नहीं आया, কারণ আমার এক এক করে, হ্যাঁ বলুন ম্যাডাম, এসিতা ম্যাডাম বলুন,
হোয়াই টারেন্টুলা? কারণ আমার একটুখানি যেটা মনে হলো যে ও মানে খুব দুষ্টু বাচ্চা আর কি, সব বোঝে, সব দিকে সব খেয়াল আছে, আর হচ্ছে যখন ওর যাবে বলে তখন যাবেই, এবং তারপরে যদি ওর মানে যেতে মানা করে বা কিছু, ওটা মানে ফেলে দেয় সব, তখন ওটা তোড়ফোড় করে ফেলে দেয়। তো আমার মনে হয় এটা কোথাও একটা থ্রেটনিং বা এরকম কিছু একটা ব্যাপার, সেই ভেবে আমি ট্যারেন্টুলা বললাম। আর যদি ওর রেসলেসনেসটা কতটা কি মেরে সেম অ্যাজ দ্য টিউবারকুলিনাম, আপ বলিয়ে सर मैंने यही देखा पहले तो प्लेफुल तो है, यानी दोनों बच्चे प्ले, ये ट्यूब भी प्लेफुल है और ट्यूबल की वो जो टेरेंट्यूला भी प्लेफुल है, पर टेरेंट्यूला कनिंगनेस में आता है, उसको जो करना है वो सामने वाले से करवाता है, पर ट्यूब भी तो डिस्ट्रक्टिव है, उसको जो करना है अपनी मन की वो करता ही है, जिसे जो करना है वो करो, ट्यूब भी खुद करता ही है। अभी अभी चाइना गेट का एक मूवी सीन है, मेरे मन को भाया मैं कुत्ता काट के खाया, अभी लगा तो ट्यूबरकुलिनम में, मेरे मन को भाया मैं कुत्ता काट के खाया, अरे उसका मन चाहेगा तो कुत्ता खाएगा तो कुत्ता ही खाएगा, बिल्ली खाएगा तो बिल्ली खाएगा, ऐसा होता है। माय लाइफ माय रूल माय लाइफ, माय लाइफ माय रूल, नो वन कैन एंटर इन माय लाइफ। थैंक यू अश्विनी मैम, थैंक यू, दिस इज ट्यूबरकुलिनम। असिद्धा अच्छा बात बोला, पनिशमेंट से शुरू होता है, कनिंगनेस कब दिखाता है, जब नहीं हो रहा है, उसका एक इंडस्ट्रियस लेसिवियस करके एक रूब्रिक है, इतना लेसिवियस होता है, इतना तोड़ता है, तो आईपीआर उसको कंट्रोल करने का कोशिश करता है, तब टैरेंटुला पनिशमेंट पाता है, अरे तू बाहर नहीं जाएगा, तब बीमारी का फेनिंग करता है, पीटी झारसम दिखाता है, शो करता है। और टैरेंटुला डीडी बोले दी, टैरेंटुलर पेरेंट्स कौन ही टैरेंटुला का बुराई नहीं करेगा, क्लिनिक पे आएगा क्योंकि उसको पता ही नहीं चलता है कि वो इतना बुरा है, ये बताएगा वो तो बीमार है इसीलिए ऐसा करता है, दिस इज कनिंगनेस ऑफ टैरेंटुला, समझिए उसको साथ में चलेगा। हाँ बोलिए मैम, हेलो, फेनिंग टैरेंटुला का फेनिंग और कनिंगनेस साथ में चलेगा, इसीलिए आईपीआर को पता नहीं चलता है बीमार है नहीं, रियली कर रहा है, आईपीआर तो सामने से वो करना झुकना पड़ता है, उसे जो करवाना है वो करवाता है, वक्त रहेगा, लेकिन उन लोगों को पता नहीं चलेगा, उन लोगों को लगेगा सीख है पीटी से, बेचारी बेचारी टैरेंटुलर फीलिंग, बेचारा बेटा बेचारी बेटी बीमार पड़ गया ऐसा कर रहा है टैरेंटुला, वो भूल दौड़ते ही बार बना आईपीआर, जो तो से कानिंग ने से दिखे जावे किचु ना किचु बोला, और दोस्त कोथा है वो मान ले एरकम करो, वो तो असुस्थ हो गए एरकम करे की करब, ओ रकम करे फेले, बट टিউবারকুলিনামের বাবা মা অতিষ্ঠ হয়ে যায় বাচ্চার ক্ষেত্রে, এর বাবা মাও তাই, যাই দেখুন জুতা জুতা তোড় দিয়া, ইয়োলো যদি কার আয় দেখো ব্যাট ব্যাট কে কারা, टेरेंटुला कनिंगनेस में रहेगा नहीं करेगा, डॉक्टर के सामने पीटी शो करेगा अपने आपको नहीं करेगा, इसका हिपोक्रेसी ऐसा होता है, वो वहां पर बैठ के टूट दिया, मेरे मन को भाया मैं कुत्ता काट के खाया, मेरे को जो मर्जी मेरी मर्जी, मैं जो चाहूं मैं करूंगा, आगे कौन बैठा है पीछे कौन बैठा है, लेकिन मेरा कान खराब हुआ है क्या बता, चल रहा है मेरे बारे में मुझे सब मालूम है, लेकिन मैं जो मेरा मर्जी मेरी मर्जी मेरे को जो चाहिए मैं वैसा ही करूंगा, मैं ऐसा ही चलूंगा, तो इसी से मैं रेमेडी ट्यूबरकुलिनम दिया था उसको, रूब्रिक लिखने का जरूरत नहीं, अश्विनी मैम भी समझ में आ गया, रूब्रिक का जरूरत नहीं, सिर्फ डीडी करो मन में, बैठा रहो और देखो क्या कर रहा है, लगे जिस होगा ऐसा होगा ट्यूबरकुलिनम, ऐसे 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 डीडी करते करते रेमेडी आ जाएगा। अभी देखेंगे दो चार्ट, क्लास खत्म करने के पहले दो चार्ट लैकेसिस और ट्यूबरकुलिनम का, ये लोग खुद बनाना पड़ता है, आप लोग को भी बनाना पड़ेगा, तो चार्ट देखेंगे तो और आसान हो जाएगा, समझ में आ जाएगा दो रेमेडी कैसा होता है। चलो किधर गया,
अनम्यूट। देखा जाच्छे ना शेयर है नहीं नो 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 हेलो देखा जाच्छे अब्दुल असिद्धा जी सर हुए से सर देखो लैकेसिस फास्फोरस बगल में रहता है दोनों कुरियास ट्यूबरकुलिनम का जरूरत ही नहीं है जानने की जरूरत ही नहीं है मेरे मन को भाया मैं कुत्ता काट के गया मेरे मन में आया मैं जो करूंगा वो करूंगा उतना जानने का जरूरत नहीं है मेरे को क्या चल रहा है क्या हो रहा है कैसा होगा बीमारी फैल जाएगा मुझे टिमिडिटी पावलोक अपीयरिंग टॉक इन ओवर एक्टिव रेमेडी एक भी नहीं है इधर इस रूब्रिक के अंदर फास्फोरस साइलेसिया साइलेसिया आया देखो ओवर एक्टिव देखिए ओवर एक्टिव जो होता है ना चुलबुल होता है बच्चा जो करता है चिम्बरे ऐसे जरा छलमल वलमल करे एक्टा नहीं जो ब्रेड एंड बटर होता है बेलोडोना नहीं तो जो बच्चा ओवर एक्टिव है जो बच्चा चुलबुली करता है लेकिन ट्यूमिडिटी के साथ क्लिनिक में आता है इसीलिए मैं लैकेसिस को मैं फर्स्ट प्रिस्क्रिप्शन प्रेफरेंस करता हूँ लैकेसिस अरे बच्चा इतना शांत बैठा है मम्मी पापा ऐसा बता रहा है तो शांत क्यों बैठा है जो आग बंद करके नाम पूछो अगर नाम बता दिया फास्फोरस आ जाएगा नाम नहीं बताएगा लैकेसिस में जाएगा ऐसे डीडी करना चाहिए आप लोगों को सीखना चाहिए खुद सीखोगे हम लोग सिखाने वाले नहीं है आपको खुद पढ़ना कराई करना पड़ेगा और खुद का एक जोन सिलेक्ट करना पड़ेगा तो ऐसा होता है कावाडाइस होता है लैकेसिस क्यों टिमिड होता है क्योंकि कावाड होता है हार्ट फॉर इंपीरियर काइंड फॉर सुपीरियर पेस्क्राइब रूब्रिक नहीं है ये अंडरस्टैंडिंग रूब्रिक है जो लोग प्रेस्क्राइब करने के लिए यूज करते हैं मैं करता हूँ वो गलत है यह अंडरस्टैंडिंग लैकेसिस का कोर फीलिंग है वो इतना कावाड होता है कि वो दूसरों के सामने जो नया लोग है उसके सामने अपने आप को प्रेजेंट करने में डरता है क्योंकि उसको पता है क्लैरिटी ऑफ माइंड चील ड्यूरिंग एंड दो रूब्रिक और है केयरफुल अदर्स अबाउट केयरफुल रिलेटिव अबाउट ए ट्यूबरकुलिनिकल के साथ डीडी होता है जब घर पे कोई बीमारी आ जाए कुछ हो गया आफत आ गया उसका माइंड क्लैरिटी है अभी मुझे क्या करना पड़ेगा अपने एम्बिशन को भी छोड़ना पड़ेगा तो छोड़ना पड़ेगा मम्मी बीमार है मुझे घर जाना पड़ेगा उसके वजह से लैकेसिस बीमार होकर फिर आता है आपके पास क्लिनिक के क्योंकि उसके पीछे जेलासी काम करता है मेरा दोस्त कहां से कहां पहुंच गया मेरा मम्मी बीमार था मैं नौकरी छोड़ के आ गया घर पे मम्मी का सेवा करने के लिए क्योंकि इस चिल कंडीशन को भी उसका दिमाग तेज चल रहा है उसको पता है कि अभी मुझे सही डिसीजन क्या लेना पड़ेगा क्योंकि केयरफुल अदर्स में होता है केयरफुल रिलेटिव में होता है होम सिकनेस में होता है होम डिजायर टू गो में होता है सुबह का भोला शाम को घर वापस आ जाता है लैकेसिस आ जाता है लेकिन ट्यूबरकुलिनम नहीं आता ऐसे डीडी आपको खुद बनाना पड़ेगा आप लोगों को सबको तब आपको समझ में आएगा नहीं तो नहीं होगा चलो दूसरा वाला स्लाइड देखते हैं डेंजर नो सेंस ऑफ डेंजर डिफाइंड होम लिव होम एंड सेंसिटिव वन ऑफ सेंसिटिव ये समझना जरूरी है लैकेसिस को पूरा उल्टा घर में माँ बीमार है कोई बात नहीं मेरे को वर्ल्ड टूर में जाना है मैं जाऊंगा सेंसिटिव वन ऑफ सेंसिटिवनेस बीवी बोल रही है आओ जल्दी आओ खाना ठंडा हो रहा है सोना है दो बात करना है मीठी बोल करना है नहीं चाहिए मुझे दोस्तों के साथ पार्टी करना है ये माई लाइफ माई रूल मेरे मन को भाया मैं कुत्ता काट के खाया लाइन टा मुने रखू लाइन लिख लीजिए सेंसिटिव वांट ऑफ सेंसिटिवनेस किसी के पीछे उसका फीलिंग ही नहीं आता है बाहर में जाए जनता अपना काम बनता यह होता है ट्यूबरकुलिनम होम लिव होम डिजायर होम क्या हुआ है सराउंडिंग होता है कनेक्शन होता है दिल का दिल से रिश्ता होता है इसमें पढ़ना ही नहीं चाहता है आईपीआर से जुड़ना ही नहीं चाहता है ट्यूबरकुलिनम इसीलिए वो बच्चा जुड़ नहीं रहा था किसी के साथ लेकिन कान खड़ा हुआ है क्या कौन बोल रहा है और डेंजर नो सेंस ऑफ डेंजर में इसीलिए रहता है एक रूब्रिक आप लोगों का अंडरस्टैंड करना जरूरी है अंडरस्टैंड फ्लाइंग एयरप्लेन बाय एग्रेवेशन कोई बता सकता है क्यों बोलते पर भाई रूब्रिक का लिटरल मीनिंग क्यों बोलते पर
प्लीज एनीवन, टीवर कुलिनम खत्म हो जाएगा इस रूप का अगर समझ में आ गया तो आप लोगों को, क्यों बोलते पर प्लीज। हेलो हेलो বলছি এরোপ্লেনে তো বেরোনো যায় না, নিজের মতো করে চলো যায় না, একই জায়গায় আবদ্ধ থাকতে হয়। उड़ना चाहता है, दौड़ना चाहता है, ये जवानी है दीवानी, घूमना चाहता है, सब कुछ करना चाहता है, लेकिन किसी जगह अटकना नहीं चाहता है। ट्रेन में जो लोग जाता है, प्लेन में जो लोग जाता है, अगर ये आप लोग गए होंगे तो आपको पता चलेगा, ट्रेन में आप लोग अपना सीट छोड़ के बाथरूम भी जा सकते हैं, दूसरा कोच में भी जा सकते हैं, आप अगर आपका मन चाहे तो नेक्स्ट स्टेशन उतर भी जा सकते हैं। टीबरपुरी नाम है, लिबर्टी में रहता है, उसका मन जो अब चाहेगा, नहीं मुझे नहीं जाना है अपने डेस्टिनेशन में, मैं यहाँ से दूसरा जगह चला जाऊंगा, उसका पास ऑप्शन है, वो उतर जाएगा। लेकिन प्लेन जब हवा में होता है आपके पास कोई ऑप्शन नहीं रहता है, वहीं पे बैठे रहो, वहीं पे बैठे रहो, एक ही सीट में बैठे रहो, जब तक लैंड नहीं करोगे तुम्हारा दिमाग चाह रहा है यहाँ से छलांग लगा दूं, मुझे नहीं जाना उस कंट्री में। इसीलिए ट्यूबरकुलिनम है, लैकेसिस लैकेसिस है, दूसरा रेमेडी, दूसरा रेमेडी है। কারণ প্লেনে যখন থাকে, প্লেনে যখন চলে, কারণ কোনো অপশন থাকে না নামার, কিচ্ছু করার নাই, প্যারাসুটও থাকে না, ওই জন্য ওরা প্লেনে উঠলে অ্যাগ্রেশন, লিটারাল মিনিং এটার, মানে টিউবারকুলিনামের পেশেন্ট যেখানে বাধা আসার চান্স আছে, যেখানে লিবার্টি চালাতে পারবে না সেখানে টিউবারকুলিনাম নেই, সেরকম বিয়েও করবে না, শাদি বিনেই করতে হবে, ওয়েসে ইসি দিয়ে ব্যাচেলার রয়ে জায়গা, কিউকি ফ্লাইং এয়ারপ্লেন বাই অ্যাগ্রেশন। आई थिंक अंडरस्टैंड, बोलो समझ में आया? हेलो एनी क्वेरी, एनी क्वेश्चन? हेलो हेलो सर, हाँ हाँ मैम, वो सेकंड जो बच्चा था ना, वो बहुत टाइम तक उसकी मम्मी की गोद में था, तो इतना टाइम बैठेगा? लेकिन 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 वो एरोप्लेन में नहीं था, इसीलिए वो रूब्रिक यहाँ पर समझाया, वो अपने मर्जी में चल रहा था, वो बैठे बैठे वो चप्पल तोड़ दिया, दिखाया उसको, वो आप स्किप कर गए, पापा ने बोला ना तोड़ दिया, क्योंकि वो अभी तक उसको पता नहीं चल रहा है कि मुझे पकड़ के बैठा हुआ है। अगर उसको लगता मुझे पकड़ के बैठा हुआ है, मुझे बैठना पड़ेगा डॉक्टर के पास जाके, ऐसा ही बैठना पड़ेगा आधा घंटा 15 मिनट, तो बैठता नहीं, उतर जाता, क्योंकि उसको लिबर्टी पे अभी तक चोट नहीं पहुंचाया था उसके, वहां पर वो अपने लिबर्टी में था, इसीलिए वो अपने मर्जी पर खेल रहा था। अगर वो रोक दे तो उसका माँ एक बार रोक देता उसको पूरा, तो उसको वो बैठ के नहीं रहता, उतर जाता वहां से, क्योंकि बैठे बैठे उसका अमाउंसमेंट मिल रहा है ना, चप्पल तोड़ दिया, नीचे था ना थोड़ा ऐसे टेबल के नीचे था, उसका पापा दिखाई दे कि तोड़ दिया, तुम ठीक से दिखा रहे, वो तोड़ा ना, वो समझा नहीं, तोड़ दिया, क्योंकि वो लिबर्टी में था, वहां भी लिबर्टी में था वो। ओके सर, थैंक यू। ओके मुझे भटकना है, हंटिंग डिजायर में है, हंट करना है, डेंजर नो सेंस ऑफ डेंजर में है, मेरा जिंदगी में कुछ गोल नहीं है, गोल एक ही है, अपने आप को लिबर्टी के साथ अपनी मर्जी से चलो, अपनी मर्जी से घूमो, इसीलिए लिबर्टी और फ्रीडम के बीच फासला, जो मयूर सर ग्रेट टीचर वो बोल देते हैं, लिबर्टी में आप मोरालिटी देखते नहीं है, लिबर्टी में आप बाउंड्री को सोचते नहीं है, लेकिन फ्रीडम में बाउंड्री रहता है, उसके अंदर रह के आपको करना पड़ेगा जो लैकेसिस में होता है थोड़ा बहुत, क्योंकि वो केयरफुल में है, टिमिडिटी में है, इसीलिए बाउंड्री देखता है वो, कि मैं डॉक्टर के क्लिनिक के अंदर हूं, मुझे अपना लिबर्टी को कंट्रोल करना पड़ेगा। लेकिन ट्यूबरकुलिनम लिबर्टिनिज्म में है, लैकेसिस में लिबर्टिनिज्म में है, कोई बात नहीं है, लेकिन डीडी को ऐसे करना पड़ेगा, नहीं तो अगर रूब्रिक एंगल में हम लोग उलझेंगे सब खत्म हो जाएगा, पूरा सत्यानाश हो जाएगा सब चीज का। अंडरस्टैंडिंग करो, केस को समझो, ऑब्जर्व करो, एडल्ट केस में पूरा केस टेकिंग करो, समझ में नहीं आया दूसरे दिन बुलाओ, लेकिन पूरा समझ में आना चाहिए आपको। एनालिसिस के लिए रेमेडी की जरूरत नहीं होता है, एनालिसिस खुद का खुद होता है, किसी पेशेंट के दोस्तों के साथ बात करने के बाद पता चलता है मतलब गलती किसका था, तो वो आपको निकालना पड़ेगा, उसके बाद रेमेडी का पार्ट आता है, तो हम लोग वो करता नहीं है, पहले खटाखट खटाखट रूब्रिक, ये रूब्रिक आपको खत्म कर देगा प्रिस्क्रिप्शन के लिए, रूब्रिक में मत उलझो, रूब्रिक में मत अटकाओ, रूब्रिक छोड़ दीजिए, पहले एनालिसिस कीजिए। तो इस केस में दोनों ऑब्जर्वेटरी केस था, मैं दूसरे जगह जाना जरूरत ही नहीं पड़ा मेरे को, मेरा लैकेसिस 100 केस ऐसा निकलता है,
वैसे आएगा बैठेगा, नाम पूछो बताएगा तो नहीं बताएगा, धीरे धीरे बताएगा, लेकिन मम्मी तो अपोजिट स्टोरी सुनाएगा। ये कैसा बच्चा है लैकेसिस, क्योंकि मैंने चार्ट दिखा दिया आप लोगों को, जो है फॉस्फोरस और लैकेसिस साथ में चलता है, बाकी पास में कुछ नहीं है। तो जब आएगा भविष्य में हम लोग लाएंगे, आप लोग लाएंगे एक साथ दूसरा रेमेडी, तब लैकेसिस के साथ डीडी होगा, अभी तो नहीं है। लैकेसिस अकेला राजा है वहां का, उस सिचुएशन का, उस महफिल का। নতুন জায়গায় হলে প্রথম ভয় পায়, কিন্তু জায়গাটা যদি একবার কভার করে নিতে পারে বা ওর আয়ত্তে নিতে পারে, এবার ওকে একদম, এটাই তো বললাম, কেস দেখিয়ে দিলাম, স্যার টিউবার দিলাম, ওইটা কিছু দেখেই না, ও তো পাত্তা দেবে না, ও বসে বসে জুতা ছেড়ে দিয়া চপ্পল তোড় দিয়া বেটা, আরে ডাক্তার বেটা হ্যায়, পাপা বেটা হ্যায়, আরে সোচো ভাই, মেরে কো আগ দিখা রহা হ্যায়, সোচো ভাই, লিবার্টি পে মেরে মন কো ভায়া, মে কুত্তা কাট কে খায়া, মেরা লাইন হ্যায়, ইয়াদ আতা হ্যায় জব ভি টিউবারকুলারম পড়তা হুঁ, ये यार लाइन देख रहा, उसका मन जो करेगा वो करेगा, लेकिन इंटेलिजेंट भी है, लेकिन सेंसिटिव, वांट ऑफ सेंसिटिवनेस और केयरफुल ऑफ रिलेटिव एंड अदर अबाउट, दोनों डिफरेंस लैकेसिस और ट्यूबरकुलिनम का यही होता है। दोनों चंचल है, दोनों डिस्ट्रक्टिव है, दोनों रनिंग अबाउट में है, दोनों एमोशनल में है, दोनों सब कुछ करता है, दोनों का रेमेडी का डिफरेंस, एक टिमिड होता है और केयरफुल अदर्स होता है, और एक सेंसिटिव वांट ऑफ सेंसिटिवनेस में रहता है। यही तो डीडी है और कुछ नहीं चाहिए। ऐसा डीडी अगर आप 8-10 रेमेडी बच्चों का कर लीजिएगा तो क्लिनिक में ऑब्जर्व 2-3 मिनट में निकलेगा रेमेडी, 2-3 मिनट लगेगा, ज्यादा फंसने का नहीं है। पढ़ाई रूब्रिक का करना पड़ेगा, घर में करना पड़ेगा, अपने स्टडी रूम में करना पड़ेगा, डीडी बनाना पड़ेगा, खाता का खाता पेज निकल जाएगा, करके 2-3 साल के अध्ययन से आपको खुद एक नॉलेज आएगा, वही आपका काम का आएगा, एक क्लास काम नहीं आएगा, आज करिएगा कल भूल जाएंगे, लेकिन आपको मैं प्रोसेस सिखा रहा हूँ कैसे करना होगा। तो ठीक है, अगर किसी को बोलना चाहिए, कुछ कहना है तो बोलिए, नहीं तो कोई बात नहीं। हमारा एक क्वेश्चन चलो, हाँ हमारा एक क्वेश्चन चलो, ट्यूबरकुलिनम से तो मार्सलर एक तो डीडी कर दिलो भलो है, अनेक समय कंफ्यूज है। हाँ मार्सल और ट्यूबरकुलिनम का डीडी आएगा, यहाँ पर मेडुरिनम भी आएगा, मार्सल ट्यूबरकुलिनम का डीडी यही होता है। आईपीआर ट्यूबरकुलिनम बोला, इंटेलिजेंट बच्चा है, अपना मर्जी का करता है, वो सोच समझ के करता है जो करता है, वो भी अभी टीवी देखना है, मैं बोल रहा हूँ 2 मिनट बाद बच्चा तेरे को खाना दूंगा, मैं अभी बीमार हूँ, अभी खाना है तो उसको अभी खाना देना होगा, अभी टीवी चला के देना होगा, दूसरों का दुख के बारे में सोचता नहीं है, वो सेल्फिश होता है। मार्सल ट्यूबरकुलिनम के मम्मी पापा बताएगा, इंटेलिजेंस ही है, वो इंटेलिजेंस उसका बहुत है, लेकिन मार्सल का जो बच्चा होता है डिजायर कंट्रोल आदर्श सिंगल रूब्रिक है, और इम्बेसिलिटी की रूब्रिक टा सिद्ध इम्बेसिलिटी इन की एक टा आचे मिस्टीबियस इम्बेसिलिटी, वो दूसरों को पोक करेगा। अभी बच्चा सही था डॉक्टर साहब, क्या होता है कभी कभी उसको पता नहीं, अभी भूख लगा है तो अभी खाना देना पड़ेगा इसको, अरे रुक जा थोड़ा, तो बच्चा के ऐसा नहीं, ऐसा कभी नहीं करता, जब उसका दिमाग सटक जाता है क्या होता है पता नहीं, ट्यूबरकुलिनम पहले से ऐसा ही होता है, लेकिन ये इम्बेसिलिटी में रहता है ना, तो जब भी उसका ट्रिगर हो जाता है न्यूरोलॉजिकल, तब उसको अभी वो उसको लगा है कि अभी कंट्रोल करना पड़ेगा, मम्मी पापा मेरा बात नहीं सुन रहा, उसका अंदर चल रहा है, तो अभी नहीं मुझे यही चाहिए, तो हमेशा ऐसा नहीं होता है मार्सल का, कभी कभी सिचुएशन में ऐसा इम्बेसिलिटी वो मिस्चीवियस चीज कर जाता है, क्योंकि उसका इम्बेसिलिटी है, सोच समझ के नहीं करता है, तो मार्सल का मम्मी पापा भी यही बताएगा, मेरा बच्चा ऐसा क्यों करता है हम लोगों को भी पता नहीं, ना उसको डांटते हैं, ना उसको कुछ बोलते हैं, ना कोई किसी से झगड़ा है, लेकिन कभी कभी इतना ऑब्स्टिनेट हो जाता है, कभी कभी इतना आ जाता है उसके अंदर गुस्सा, क्यों आता है पता नहीं। अगर हिस्ट्री नहीं मिला, देखिए डीडी सिखा रहे हैं मार्सल का यही है, अगर हिस्ट्री नहीं मिला क्यों कर रहा है ना, एलिमेंट कुछ एलिमेंट नहीं मिल रहा है आप लोगों को, आग बंद करके मार्सल दीजिए, चोक बंद करे मार्सल दिन, आप एलिमेंट बच्चों का ढूंढ ही नहीं पाओगे, मिट्टी रेमेडी का खंगाल लीजिए आप, जितने फिलिप बेली से शुरू करके सोरेन तक शुरू करे, कोई एक लाइन बच्चों का एलिमेंट हर रेमेडी का होता है, मार्सल का कोई एलिमेंट नहीं। राजेंद्र शंकर से एक बढ़िया बात बोला है, मार्सल का एलिमेंट ही नहीं होता है बच्चों का, लेकिन वो ऐसा करता है, आईपीआर भी चौंक जाता है क्यों करता है, मार्सल आग बंद करके मार्सल, चोक बंद करके मार्सल, ट्यूबरकुलिनम बोलबे बांग और कैरेक्टर टाइ ओरकम ओरकम ही छोटो वाला था, मार्सल এর কারণ দিতে পারবে না, আপনি জিজ্ঞেস করুন আচ্ছা এরকম কেন ছোট বেলায় মারপিট হয়েছিল, এলিমেন্ট পেয়ে যাবেন ট্যুবারকুলিনামে বা এরকম হয়ে যাবে, কিন্তু মার্সল এর আপনি কোনো এলিমেন্ট পাবেন না। মার্সল এর ক্ষেত্রে
আপনি কোনো কারণ খুঁজে পাওয়া যাবে না যে এই মুহূর্তে ও এরকম কেন করছে। আমি উসকা গুসা কিউ আয়া ইসকে পিছে কোই লজিক নেই মিলেগা, নুনকে নেই পাওগে ও গুসা কিউ কর রা আ গিয়া তো আ গিয়া। ইসলিয়ে মিসচিভিয়াস ইমবেসিলিটি ইন সিঙ্গল মার্কসল, ইমবেসিল হ্যায় উসকো পাতা নেই গুসা কিউ আয়া, লেকিন গুসা আনে কে বাদ ও জিনিস তোড়েগা, ফোড় দেগা, এ করেগা, ও করেগা, লেকিন উসকে পিছে পুছো কিউ গুসা আয়া বেটা তেরে কো, হাস দেগা মার্কসল। চলো আন্ডারস্ট্যান্ড, টিউমারগুলো আমি রেলমেন্ট ফর্মস কি আছে, টিউমারগুলো এলিমেন্ট দেখতে হবে, আছে অনেক কটা এলিমেন্ট আছে, টিউমারগুলো ভালো ভালো এলিমেন্ট আছে, দাঁড়াও টিউমারগুলো নাও, এলিমেন্ট রুব্রিকে পাবে না কিন্তু তুমি ইয়েতে পাবে, হান্টিং ডিজায়ারে থাকে, যখন হান্টিং করতে পারে না তখন টিউমারগুলো আমার মরবিডিটি শুরু হয়, ঠিক আছে, যখন অ্যামোসমেন্ট পায় না, যখন পায় না ডমিনেশন আছে টিউমারগুলো নাম, লাভ ডিসঅ্যাপয়েন্টমেন্ট আছে, গ্রিফ আছে, সাইলেন্ট গ্রিফ আছে, আমরা টিউমারগুলো আমি অ্যাডাল্ট ইনফার্টিলিটি কেস দেখাবো তখন করাবো, টিউমারগুলো নামকে তিন চার কেস আছে মেরে পাস অ্যাডাল্ট কা, তো তব দেখায়েঙ্গে এলিমেন্ট কা আছে টিউমারগুলো। মার্কসল হো গিয়া আমার ক্লাস মে, আবি মার্কসল প্রেসক্রিপশন কেমন হচ্ছে সবার? হ্যালো, হ্যাঁ সাকসেস সাকসেস, যাক থ্যাংক ইউ। আমার ওই বাচ্চাটা তো যে ভালোই গেছে ওই যে ও তো বলেছিলেন, গুড গুড। তো আগর কিছু কোই, হ্যাঁ পোটেন্সিয়াল ডোজ, পহলা ওয়ালা কেস মে 1 এম দিয়া থা, পহলাই 1 এম মেরে কো কনফার্ম, জব কনফার্মেটরি প্রেসক্রিপশন হোতা হ্যায় 1 এম সে শুরু করতা হুঁ মে, 1 এম দেকে 3 মহিনা বেঠা রাহা, কিউকি চেঞ্জ তো আয়া এসা নেই আ রাহা থা, লেকিন আ রাহা তো, লেকিন 3 মহিনে বাদ স্ট্যান্ড ইনস্টিন পজিশন মে রহ গয়া, চেঞ্জ আটক গয়া, এক চেঞ্জ আয়া লেকিন সার্টেন লেভেল পে আয়া আর নেই আয়া, ফির মানে রিপিট কিয়া, ক্যুকি উসি ডোজ সে কাম চলা থা, জিস পোটেন্সি পে আপকো অ্যাকশন দিখায়েগা উসি কো রিপিট করনা পড়েগা, দূসরা নেই চলেগা, নেনে সে অ্যাগ্রেভেশন কুছ ভি হো সকতা হ্যায়, মানে রিপিট কিয়া, রিপিট হোনে সে অর রিপিট করনে কা জরুরত নেই মিলা, ও আস্তে আস্তে পুরা ঠিক হো গয়া। দূসরা ওয়ালা কেস মে ইসকো ভি 1 এম, সিঙ্গল গ্লোবিউলস 30 এম এল ডিস্টিলড ওয়াটার মে 30 সেকেন্ড স্টেয়ার করতে বাদ পুরা পানি ফেক দেনে কে বাদ উসমে অর পানি দেখে ও যে বোতল মে রেগা ওই পিলায়েঙ্গে পিলায়ে থে, ক্যুকি অ্যাগ্রেভেশন হওয়ার চান্স রহতা হ্যায় আগর আপ হায়ার পোটেন্সি পে যাওগে তো, ইসলিয়ে জিতনা হো সকে মিনিমাম করনা পড়েগা ডোজ কো। অর এক এ তো বচ্চা কা গয়া, অ্যাডাল্ট কে কেস মে পোটেন্সি পোসোলজি মেরা আলাগ হোতা হ্যায়, ক্যুকি আগর ক্যারেক্টারিস্টিক কে উপর আপনে প্রেসক্রিপশন কিয়া হুয়া হ্যায়, কিসি কা ক্যারেক্টারিস্টিক টিউবারকুলিনাম কি তরহ হ্যায়, কিসি কা ক্যারেক্টারিস্টিক ল্যাকিসিস হ্যায়, মতলব উসকা এলিমেন্ট হো বা পজিশন কুছ নেই, ও ক্যারেক্টার হি এসা হ্যায়, তো উসমে আপকো মিড পোটেন্সি মতলব 200 ইয়া 30 রিপিটেডলি উইকলি এক ডোজ দেনা পড়েগা, জব তক না উসকা ক্যারেক্টারিস্টিক পুরা নর মরবিডিটি সে নর্মাল মে না আ যায় তব তক, আগর এক মহিনা দো মহিনা দো সাল লাগেগা তো দো সাল রিপিট হোগা, মে এসা করতা হুঁ মেরা প্রেসক্রিপশন কা জরিয়া এসা হোতা হ্যায়, আগর দো সাল মে এসা কাম হো রা হ্যায়, মেডিসিন চল রা হ্যায়, বিমার নেই পড় রা হ্যায়, উসকা লো হো রা হ্যায়, হো রা হ্যায়, হো রা হ্যায় চল রা, তো পোটেন্সি জাদা চেঞ্জ করতে জরুরত নেই হ্যায়, ক্যারেক্টারিস্টিক কে উপর আগর প্রেসক্রিপশন কিজিয়েগা তো, আগর স্টেট কে উপর প্রেসক্রিপশন কিজিয়েগা, প্রেজেন্ট স্টেট, মুঝে ইস ঝামেলে মে পড়না নেই হ্যায়, ইতনা ডিপলি নলেজ মুঝে নেই চাহিয়ে, মুঝে ইতনা নেই আয়া, মুঝে ব্রেড এন্ড বাটার চাহিয়ে ভাই, জো জুখাম বরসর্দি জুখাম আয়েগা ঠিক করুঙ্গা বস, মেরা এসা চলেগা দো চার মিনিট পেটেন্স, উনকে লিয়ে এ হোগা আপকা মেডিসিন আপ জব চাহে চেঞ্জ কর সকতে হ্যায়, আপ পোটেন্সি আপ জব চাহে চেঞ্জ কর সকতে হ্যায়, ইসকে লিয়ে কোই ল নেই হ্যায়, ঠিক হ্যায়, লেকিন আপকো ট্রুলি আগর কজ অফ দা ডিজিজ কো পকর কে প্রেসক্রিপশন করনা হ্যায় তো আপকো পোটেন্সি কে উপর আপকো হাত আনা জরুর হ্যায়, আপকো আজমানা চাহিয়ে, আপকো সিখনা চাহিয়ে, পোসোলজি বহুত ইম্পর্টেন্ট হ্যায়, হাম লোগ স্কিপ কর জাতে হ্যায় লেকিন পোসোলজি বহুত হি ইম্পর্টেন্ট চিজ হ্যায়, পোসোলজি কে বজে সে রেমেডি আপকা সহি হোনে কে বদলে ভি আপ চেঞ্জ কর দেতে হ্যায়, এ গলত হ্যায়, পোসোলজি জাননা জরুরি হ্যায়, ওকে। অর কুছ কিসি কো সওয়াল, মে তো টিচার নেই হুঁ, মে আপ লোগো কে তরহ হুঁ, মে জাদা পড়তা হুঁ, হ্যাঁ মে 8-9 ঘন্টা পড়তা হুঁ, মে এ করতা হুঁ, লেকিন মে কোই টিচার নেই হুঁ, মে কোই গ্রুপ ভি নেই হুঁ, মুঝে গ্রুপ বানানা কা জরুরত নেই হ্যায়, আপ লোগ ভি মেরে তরহ 8-9 ঘন্টা পড়ি হ্যায়, আপ লোগ মে আবি ইয়াহ খতম করুঙ্গা, মে 4 বজে তক পড়ুঙ্গা, মেরা ক্লিনিক 11 বজে খুলতা হ্যায়, মে 6 ঘন্টা সোউঙ্গা, উসকে বাদ ক্লিনিক মে যাউঙ্গা, তো মেরা এসা হি চলতা হ্যায়, 8-9 ঘন্টা পড়না হোগা, আপ লোগ ভি পড়িয়ে কিজিয়ে কোই বাত নেই, কিছু কো গুরু বা বানানা কা জরুরত নেই হ্যায়, পড়াই কিজিয়ে, আপ ভি মেরে মেরে তরহ কিউ, আপ ভি ময়ূরজ স্যার কে তরহ হো সকতা হ্যায়, আপ ভি 3 নাইস ম্যান কে তরহ হো সকতা হ্যায়, মে ভি এসা হো সকতা হুঁ, মে কিউ কম হুঁ উসকে তরহ সে, খুদ কো এসা সোচিয়ে, মে কিসি সে কম নেই হুঁ, মে ভি হো সকতা হুঁ, বস এই হোগা, চলো ঠিক হ্যায়, আর কাউকে কিছু জানার কোয়েরি করার, থ্যাংক ইউ তাই অনেক হ্যাঁ বলিও ম্যাম,
और ये हमारे लिए हिंदी बोलने के लिए वेरी थैंक यू वेरी मच सर, हमारे ये आपने इतना कष्ट दिया, ओके सर, हिंदी थोड़ा अटकने जा रहा है सर। ठीक अगर फ्री क्लास होगा आप लोग आइए, कोई बात नहीं, कोई नहीं, एक साथ पढ़ेंगे, आप लोगों का कैसे तो दिखाइए, हम लोग भी सीखेंगे। ओके थैंक यू, थैंक यू, थैंक यू सर, আমাদের কে স্যার আরো ঘন ঘন ক্লাস দিন স্যার। ওকে ওকে ক্লাস আরো তোমাকে নিয়ে আমি বসবো একটু পরে আলোচনা দিয়ে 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 আচ্ছা স্যার ঠিক আছে স্যার, গুড নাইট, শুভ রাত্রি, ভালো থাকবেন, সুস্থ থাকবেন।